It's time to experience something glorious. Unacademy Combat. Compete, crack, conquer. A challenging GET contest engineered to give you an experience like none other. Where you put your knowledge to test. And battle it out with the best. To bring out the best in you, Unacademy Combat is the most competitive, gamified contest for GET till date. With the best of the questions by best educators. With detailed video solutions from top educators right after each contest. Combat live with peers to get real-time rankings and win big. Participate in every contest to improve your ratings. Challenging contests every fortnight or alternate Sunday. Live ranking after every question. Big rewards for top rankers. Your passion to crack GET deserves this. Your hard work towards your dream deserves this. Fuel your inner fire for the ultimate GET challenge. Unacademy Combat. Register now. It's time to experience something glorious. Unacademy Combat. Compete, crack, conquer. A challenging GET contest engineered to give you an experience like none other. Where you put your knowledge to test. And battle it out with the best. To bring out the best in you, Unacademy Combat is the most competitive, gamified contest for GET till date. With the best of the questions by best educators. With detailed video solutions from top educators right after each contest. Combat live with peers to get real-time rankings and win big. Participate in every contest to improve your ratings. Challenging contests every fortnight or alternate Sunday. Live ranking after every question. Big rewards for top rankers. Your passion to crack GET deserves this. Your hard work towards your dream deserves this. Fuel your inner fire for the ultimate GET challenge. Unacademy Combat. Register now. It's time to experience something glorious. Unacademy Combat. Compete, crack, conquer. A challenging GET contest engineered to give you an experience like none other. Where you put your knowledge to test. And battle it out with the best. To bring out the best in you, Unacademy Combat is the most competitive, gamified contest for GET till date. With the best of the questions by best educators. With detailed video solutions from top educators right after each contest. Combat live with peers to get real-time rankings and win big. Participate in every contest to improve your ratings. Challenging contests every fortnight or alternate Sunday. Live ranking after every question. Big rewards for top rankers. Your passion to crack GET deserves this. Your hard work towards your dream deserves this. Fuel your inner fire for the ultimate GET challenge. Unacademy Combat. Register now. It's time to experience something glorious. Unacademy Combat. Compete, crack, conquer. A challenging GET contest engineered to give you an experience like none other. Where you put your knowledge to test. And battle it out with the best. To bring out the best in you, Unacademy Combat is the most competitive, gamified contest for GET till date. With the best of the questions by best educators. With detailed video solutions from top educators right after each contest. Combat live with peers to get real-time rankings and win big. Participate in every contest to improve your ratings. Challenging contests every fortnight or alternate Sunday. Live ranking after every question. Big rewards for top rankers. Your passion to crack GET deserves this. Your hard work towards your dream deserves this. Fuel your inner fire for the ultimate GET challenge. Unacademy Combat. Register now. It's time to experience something glorious. Unacademy Combat. Compete, crack, conquer. A challenging GET contest engineered to give you an experience like none other. Where you put your knowledge to test. And battle it out with the best. To bring out the best in you, Unacademy Combat is the most competitive, gamified contest for GET till date.
with the best of the questions by best educators. With detailed video solutions from top educators right after each contest. Combat live with peers to get real-time rankings and win big. Participate in every contest to improve your ratings. Challenging contests every fortnight or alternate Sunday. Live ranking after every question. Big rewards for top rankers. Your passion to crack gate deserves this. Your hard work towards your dream deserves this. Fuel your inner fire for the ultimate gate challenge. Unacademy Combat. Register now. It's time to experience something glorious. Unacademy Combat. Compete, crack, conquer. A challenging gate contest engineered to give you an experience like none other. Where you put your knowledge to test and battle it out with the best. To bring out the best in you, Unacademy Combat is the most competitive, gamified contest for gate till date. With the best of the questions by best educators. With detailed video solutions from top educators right after each contest. Combat live with peers to get real-time rankings and win big. Participate in every contest to improve your ratings. Challenging contests every fortnight or alternate Sunday. Live ranking after every question. Big rewards for top rankers. Your passion to crack gate deserves this. Your hard work towards your dream deserves this. Fuel your inner fire for the ultimate gate challenge. Unacademy Combat. Register now. It's time to experience something glorious. Unacademy Combat. Compete, crack, conquer. A challenging gate contest engineered to give you an experience like none other. Where you put your knowledge to test and battle it out with the best. To bring out the best in you, Unacademy Combat is the most competitive, gamified contest for gate till date. With the best of the questions by best educators. With detailed video solutions from top educators right after each contest. Combat live with peers to get real-time rankings and win big. Participate in every contest to improve your ratings. Challenging contests every fortnight or alternate Sunday. Live ranking after every question. Big rewards for top rankers. Your passion to crack gate deserves this. Your hard work towards your dream deserves this. Fuel your inner fire for the ultimate gate challenge. Unacademy Combat. Register now. It's time to experience something glorious. Unacademy Combat. Compete, crack, conquer. A challenging gate contest engineered to give you an experience like none other. Where you put your knowledge to test and battle it out with the best. To bring out the best in you, Unacademy Combat is the most competitive, gamified contest for gate till date. With the best of the questions by best educators. With detailed video solutions from top educators right after each contest. Combat live with peers to get real-time rankings and win big. Participate in every contest to improve your ratings. Challenging contests every fortnight or alternate Sunday. Live ranking after every question. Big rewards for top rankers. Your passion to crack gate deserves this. Your hard work towards your dream deserves this. Fuel your inner fire for the ultimate gate challenge. Unacademy Combat. Register now. It's time to experience something glorious. Unacademy Combat. Compete, crack, conquer. A challenging gate contest engineered to give you an experience like none other. Where you put your knowledge to test and battle it out with the best. To bring out the best in you, Unacademy Combat is the most competitive, gamified contest for gate till date. With the best of the questions by best educators. With detailed video solutions from top educators right after each contest. Combat live with peers to get real-time rankings and win big. Participate in every contest to improve your ratings.
challenging contests every fortnight or alternate Sunday. Live ranking after every question. Big rewards for top rankers. Your passion to crack gate deserves this. Your hard work towards your dream deserves this. Fuel your inner fire for the ultimate gate challenge. Unacademy Combat. Register now. It's time to experience something glorious. Unacademy Combat. Compete, crack, conquer. A challenging gate contest engineered to give you an experience like none other. Where you put your knowledge to test. And battle it out with the best. To bring out the best in you, Unacademy Combat is the most competitive gamified contest for gate till date. With the best of the questions by best educators. With detailed video solutions from top educators right after each contest. Combat live with peers to get real-time rankings and win big. Yes, we are live. Chaliye, sir. Chaliye. तो माय डियर फ्रेंड, आज का जो सेशन होने वाला बहुत ही इम्पोर्टेंट होने वाला है सभी स्टूडेंट के लिए। सर जी क्यों? क्योंकि आज के सेशन में हम बिल्कुल एक टू टेन सारी चीजें डिस्कस करने वाले रिगार्डिंग एसएससी जेईई। क्यों सर ये सब चीजें? क्यों? क्योंकि अगर हम देखें लास्ट सेशन जो लिया था आलोक सर, और हमने आलोक सर आपसे एक चीज पूछना चाहूंगा, उसमें लास्ट सेशन में कुछ स्टूडेंट्स का पूछना था कि सर हमें आरआरबी जेईई के लिए बता दीजिए, सर हमारी एसएससी जेईई के लिए प्रिपरेशन का क्राइटेरिया क्या होना चाहिए, कैसे प्रिपरेशन करना चाहिए। तो मुझे कहीं ना कहीं स्टूडेंट्स को ये लग रहा था कि उसे कम्प्लीट इन्फॉर्मेशन रिगार्डिंग द एसएससी जेईई नहीं पता है। मीन्स सर आपको क्या लगता है इसके बारे में? यस सर, मतलब अभी जो है ना स्टूडेंट का यही क्वेश्चन था मेन कि एसएससी से जो हमारा रिलेटेड टॉपिक्स हैं, जो भी हमारा है प्री है मेंस है, इनसे रिलेटेड आपको कौन कौन सी बुक्स पढ़नी चाहिए, ठीक है ना, हमारे टेक्निकल में नॉन टेक्निकल में। नॉन टेक्निकल का मेनली क्वेश्चन आया हमारे पास कि नॉन टेक्निकल में कौन सा बुक्स पढ़ें हम लोग, जीएस के लिए मेनली कौन सा बुक्स पढ़ें। इसके बाद सर बहुत सारे स्टूडेंट का तो ये था कि लास्ट सेशन में जैसे मैंने बोला था कि सिलेबस एक इम्पॉर्टेंट क्राइटेरिया है, तो सिलेबस को लेकर था क्वेश्चन कि सर सिलेबस क्या रखें, कैसे रखें, ये सारी चीज़ें, और सिलेबस सर मिल नहीं रहा। तो अभी हम लोग यहाँ सिलेबस भी आप लोगों को प्रेजेंट कराएंगे। तो एक कम्प्लीट ये एक वीडियो ऐसा है जिसमें कम्प्लीट आपको सारी चीज़ें देखने को मिलेंगी। और जो मैंने लास्ट क्लास में 13 पॉइंट बताए थे, जो सर ने आपको शेड्यूल बताया था, उन सभी से रिलेटेड आज एक सेशन है जिसके अंदर वो सारी चीजें हम आपको एकदम क्लियरली दिखाएंगे यार क्या क्या जरूरी है, टेस्ट सीरीज कहाँ मिलेगा, बैच कैसा दिखता है एसएससी के प्लेटफॉर्म पे, वो सारी चीजें कंप्लीट इंफॉर्मेशन इस वीडियो के अंदर है। तो जो भी स्टूडेंट एसएससी जेई की तैयारी करना चाहता है, चाहे वो मैकेनिकल का हो, चाहे सिविल का हो, चाहे इलेक्ट्रिकल का हो, ये सारे स्टूडेंट स्टार्टिंग के आधे घंटे तक ये वीडियो देख सकते हैं। उसके बाद मैं जब सिलेबस की बात करूंगा तो मेनली मैं मैकेनिकल पोर्शन के टेक्निकल पार्ट की बात करूंगा, बट बुक में मैं नॉन टेक्निकल के सारे बुक्स आप लोगों को स्टार्टिंग में ही दिखा दूंगा। सो टेंशन मत लीजिए, मेनली जो है ये एसएससी जेई के लिए इंफॉर्मेटिव वीडियो है। सो चलिए स्टार्ट करते हैं एसएससी जेई का सच। तो चलते हैं सर के पास। यस सर, सर जी मैं इसमें कुछ चीजें डिस्कस करना चाहूंगा सभी स्टूडेंट्स से। तो माय डियर, सबसे पहले जब ना कोई भी चीज आप करते हैं, कोई भी काम, लेट अस सपोज आप किसी भी चीज में इन्वेस्टमेंट करते हैं, कोई भी चीज हो, आपने कोई भी चीज सोचा है इसमें इन्वेस्टमेंट करता हूँ, लेट अस सपोज आपने सोचा है मैं घर को कंस्ट्रक्ट करता हूँ, तो जब आप घर को कंस्ट्रक्ट करते हैं तो सबसे पहली चीजें क्या होती है, आप प्लानिंग बाद में करते हैं कि भाई मुझे इसमें चीजें क्या करनी है, उसमें सबसे पहले आप क्या देखते हैं, भाई सबसे पहले देखते हैं कि ओवरऑल इसमें बजट कितना लगेगा, ओवरऑल इसकी चीजें क्या क्या रहेगी, इसमें क्या क्या चीजें लगने वाली है। मीन्स कि सर घर बनाने के लिए अभी सबसे पहले ये की जैसे पास लेट अस सपोज प्लॉट वगैरह है, तो ये कहेंगे कि मेरे पास प्लॉट है बट मेरे पास जो है घर को कंस्ट्रक्ट करने के पैसे का इंतजाम करना है, किसी ने कहा कि यार मुझे प्लॉट भी खरीद, तभी आपका सबसे पहले ये कि घर कंस्ट्रक्ट करना बाद में स्टार्ट करते हैं, फिर ये देखते हैं कि उसकी बेसिक चीजें आपको पता है कि नहीं। इन द सेम वे अगर आप एसएससी जेईई एग्जाम या किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो सबसे पहली चीज आपकी ये है कि उस एग्जाम के बारे में जानना। तो अभी सबसे पहले हम उस एग्जाम के बारे में जानेंगे कि उस एग्जाम में रहता क्या क्या है, कितने मार्क्स की चीजें, कितने टाइम ड्यूरेशन की चीजें, कितने मार्क्स आपका पेपर होता है, एक्यूरेट सारी चीजें जानेंगे।
चलिए इसमें सबसे पहले चलते हैं हम इसके लिए कि सर इसमें अगर हम सिलेबस की बात करें तो ये आपके इसमें अगर हम सिलेबस की बात करते हैं तो आपके इसमें जनरल इंटेलिजेंस एंड बीस में आपके प्रश्नों की संख्या 20 नंबर क्वेश्चन आपके रहेंगे 51 मार्क का क्वेश्चन आपके ईच क्वेश्चन ऑफ 1 मार्क्स रहेगा जिसमें आपके 50 मार्क्स के क्वेश्चन रहने वाला है जनरल अवेयरनेस आपके 50 क्वेश्चन आपके 50 मार्क्स का एंड देन आपके ड्यूटी जिस भी आप ब्रांचेस है आइदर सिविल इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल जिस भी ब्रांच के उसके आपके टेक्निकल क्वेश्चन रहेंगे आपके कितने 100 मार्क्स के जिसमें कि आप सभी स्टूडेंट का 100 मार्क्स में 100 क्वेश्चन आपके रहेंगे तो ओवरऑल अगर आप कंप्लीट करते तो आपने क्या कहा कि सर जी हमारे 2 आवर्स में ये सारी चीजें रहने वाली ये तो अभी हमने आपको बिल्कुल बेसिक फिर हम आपको ये भी बताएंगे कि प्रीलिम्स में क्या मेंस में क्या एक टू जेड सारी चीजें मतलब अभी तो मैंने सिर्फ बेसिक आपको ये इसलिए बताया ताकि आपको ये पता चल सके कि भाई इसमें सिर्फ ये नहीं कि सर मुझे सिर्फ टेक्निकल टेक्निकल करना या फिर मुझे सिर्फ नॉन टेक करना नो आइडिया इसमें आप सभी स्टूडेंट को टेक्निकल पर भी ध्यान देना और इसमें आप सभी स्टूडेंट को नॉन टेक पर भी ध्यान देना बट इंजीनियर जो है नॉन टेक का नाम सुनते से ही डर जाता है उसी का डर मैं आपके पीछे सबसे पहले कम करना चाहूंगा क्यों क्योंकि अगर आप देखें तो आपका 100 मार्क्स का जो है माय डियर आप सभी स्टूडेंट देखिए यहाँ पर आपका 100 मार्क्स का क्या है सचिन टेक्निकल क्वेश्चन ओके सर एंड माय डियर जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग आपका 50 मार्क्स का है तो ये जो क्वेश्चन है आप लेट अस सपोज आपने किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन करी चाहे आप स्टेट एजेई करो चाहे आप आरआरबी जेई करो चाहे आप गेट एग्जाम करो आप सभी स्टूडेंट जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग ये सब चीजें आप सभी स्टूडेंट करते हैं देन आप सभी स्टूडेंट अगर मैं आपसे बात करूं तो आप 100 मार्क्स का आप सभी स्टूडेंट को यहां पर क्या है टेक्निकल पोर्शन आपका रहेगा तो आप सभी स्टूडेंट देख सकते हैं 150 मार्क्स तो सही यही होगा एंड देन आपका जनरल अवेयरनेस जो है 50 मार्क्स का आप देख सकते हैं कि अगर आप 200 के रूप में देखते हैं तो आपका क्या है सर 150 मार्क्स की चीजें आप जो है वैसे ही प्रिपरेशन करते आपको 50 मार्क्स एक्स्ट्रा उसके लिए सोचना है ना सोचना सिर्फ ये नहीं है कि सर ये जो है अब हमें ये पता है इसका मतलब ये नहीं कि इसकी हम जो है एक बेस्ट से हम चीजें से पहले से प्रिपेयर है बहुत सारे स्टूडेंट को इसके बारे में पता नहीं रहता है कैसे प्रिपरेशन करनी है कैसे क्या करनी है तो मैं आपके लिए यहाँ पर सब चीजें डिस्कस करने वाला हूँ तो डिस्कशन से पहले भाई ये एक चीज बता दें कि स्टूडेंट दो टाइप के रहते हैं पहला स्टूडेंट ये कि जिसको भाई आदत रहती है कि सर मुझे जो है हर चीज में ऑफलाइन उसमें कनेक्टेड होकर ही कर पाऊंगा दूसरी चीज ये कि स्टूडेंट ये कि सर मैं ऑनलाइन उसमें ही कनेक्ट होकर पढ़ सकता हूँ ऑनलाइन इसमें इसलिए क्योंकि सर मुझे प्रॉब्लम है कि सर मैं मेरे पास अभी टाइम नहीं है कुछ स्टूडेंट जॉब्स के साथ प्रिपरेशन करते हैं कुछ स्टूडेंट जैसे कि फैमिलीज में इश्यू ऐसे हैं कि सर मैं इसकी वजह से बाहर नहीं जा सकता दैट्स द रीजन तो माय डियर अनअकैडमी आपके लिए दोनों चीजें लेकर आया है ऑनलाइन एंड ऑफलाइन जो मींस आप ऑनलाइन पे भी पढ़ सकते हैं ऑफलाइन उस पे भी पढ़ सकते हैं कैसी चीजें हैं कब है क्या बैचेस है क्या प्राइसेस है एंड टिकट में इसमें सारी चीजें डिस्कशन करूंगा वन बाय वन ओके तो चलिए इसमें चलते हैं सबसे पहले कि आपको एसएससी नीट एग्जाम को क्लियर करने की टिप्स क्या है और एक एक टिप्स मैं आपको बताऊंगा फिर मैं इसमें आलोक सर से भी डिस्कशन करना चाहूंगा कि आलोक सर इसमें आपका क्या कहना है और आपको पूरा सिलेबस भी बताया जाएगा कि भाई अभी ये ना सोचे कि सर सिलेबस यही है क्या सर आपने बस इतना सा बताया मैं छोड़ दिया भाई उसके रिगार्डिंग आपको सारी चीजें और भी डिस्कस करें अभी स्टार्टिंग में ये इसलिए मैंने बताया ताकि आपको इतना पता रहे कि भैया मुझे नॉन टेक और टेक्निकल दोनों पर फोकस करना है दोनों पर फोकस करना है इसलिए मैंने आपको ये बताया पर सबसे पहले इसलिए ये चीज बताई ताकि आपके अंदर का डर हट सके कि भाई ऐसा नहीं है कि नॉन टेक की वजह से मेरा इसमें सिलेक्शन नहीं हो सकता क्योंकि मैक्सिमम इंजीनियर आप इंक्लूडिंग मी भी कहेंगे तो भी जो है नॉन टेक से क्वेश्चन से थोड़ा सा डर सा लगता है पर आपका ये नहीं रहे कि सर जनरल अवेयरनेस और ये चीजों की वजह से मेरा सिलेक्शन नहीं होगा नो आइडिया ऐसा नहीं आप देखेंगे तो आपका जो मैक्सिमम वेटेज है आपका किसका है सर टेक्निकल सब्जेक्ट्स का है एंड आपका किसका है आपका जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग आपका किसका पोर्शन चलिए अब चलते हैं हम टिप्स की तरफ की कैसे हमें एसएससी यही क्लियर करना है सभी टिप्स की तरफ क्यों मूव कर रहे हैं ये टिप्स की तरफ हम इसलिए मूव कर रहे हैं क्योंकि अगर मैं वन बाय वन आपसे पॉइंट डिस्कस करता हूँ लेट अस सपोज आज का टॉपिक रखते हैं हम घर को कंस्ट्रक्ट करने का तो आपने पहले तो ये देख लिया कि हाँ भाई इतना ओवरऑल बजट लगेगा इतना मेरे पास प्लॉट है मुझे प्लॉट के बारे में और इसके बारे में सोचना हमने वो चीजें देखी अब हम चलेंगे उसके बारे में कि भाई घर को मुझे बनाना कैसे तो वन बाय वन आप सब चीजें घर को बनाने में क्या क्या देखते हैं यार घर को बनाने के लिए मुझे यहाँ से ये चीजें करनी पड़ेगी ये चीजें मुझे दूसरी जगह से करनी पड़ेगी मैं जो है घर को कैसे टाइम पर बनवाता हूँ इस मौसम में बनवाता हूँ क्योंकि बारिश के मौसम में बनवाऊंगा तो थोड़े से इश्यूज होंगे ये सब तो आप बेसिक एक एक चीजें उसमें ध्यान रखते हैं इन द सेम
अगर आपको एसएससी यही एग्जाम क्लियर करना है तो आपको कुछ ही चीजें आपको इम्पोर्टेंट है जो एग्जाम के लिए बहुत ज्यादा आपको पता होना कि इस वे में ही आपने टिप्स का काम करना पहली चीज। दूसरे सबसे पहले आता है कि आपका जो सिलेबस है आप उस सिलेबस से गो थ्रू होइए। सर सिलेबस से गो थ्रू होइए इसका मतलब क्या है? माइंड कोई भी चीज प्रिपेयर करो ना उससे पहले आपको ये चीज पता होना चाहिए भैया इसका सिलेबस क्या है, ए टू जेड सारी चीजें क्या है, कौन सी चीज कितने मार्क्स की रहती है, इसका जो सिलेबस है हमें कैसे पढ़ना है, कितने टाइम ड्यूरेशन में करना है, ए टू जेड आपकी ये चीजें होना चाहिए। चलिए नेक्स्ट टिप्स के लिए मैं जो है आपसे चलता हूँ आलोक सर की तरफ की। आलोक सर नेक्स्ट टिप्स जो पहली टिप्स तो मुझे लगता है सिलेबस के रिगार्डिंग ही स्टूडेंट की रहनी चाहिए कि सर मुझे सिलेबस क्या है, सिलेबस की चीजें क्या है, टेक्निकल कितना क्वेश्चन, नॉन टेक कितना क्वेश्चन, ये जो है इसके लिए मुझे कितना टाइम देना चाहिए, ये सब चीजें आपकी पहली स्टेप। नेक्स्ट स्टेप की तरफ मैं चलूंगा आलोक सर की तरफ, नेक्स्ट स्टेप क्या होना चाहिए इसके बाद। सर आपने बहुत सही बताया स्टूडेंट्स को कि किस किस तरीके से वो फॉलो कर सकता है इन सब चीजों को। सो जैसा अभी सर ने बोला कि यार टिप्स जो है, टिप्स बताने से पहले मैं एक पॉइंट यहाँ कहना चाहूंगा कि जो ये सब मार्क्स है ना, इस मार्क्स के लिए ना आपको एक सटीक चीज पढ़नी है, ठीक है ना, इसीलिए हम आपको यहाँ टिप्स दे रहे हैं, ठीक ना। तो आप अगर इन टिप्स को फॉलो कर रहे हो तो आपको कहीं ना कहीं बेनिफिट होगा, ठीक ना। देखो यार पढ़ाई हर स्टूडेंट करता है, मैंने तो हमेशा एक ही चीज बोला, एक ने मेरे को बोला किसी ने कि हार्ड वर्क करने से सक्सेस मिल जाता है। तो बाद में मेरे को समझ में आया जब मैं अपनी तैयारी कर रहा था तो किसी ने बोला कि हार्ड वर्क करो, दिन रात मेहनत करता था दिन रात, लेकिन सफलता एक साथ ऐसे मिलती ही नहीं थी, कमी क्या रहती थी समझ ही नहीं आता था, ठीक है ना। तो हालांकि मेरा जो था एग्जाम थोड़ा अलग था, आपका एस एस सी जेई जो है मेरा पहली बार में ही निकल गया था। तो अगर मैं बात करना चाहूं कि जो मैं मेहनत कर रहा था वहां तक क्यों नहीं पहुंच पा रहा था, हार्डवर्क सिर्फ हार्डवर्क करने से ही सक्सेस नहीं मिलता, हार्डवर्क तो हर आदमी करता है, ठीक है ना, हार्डवर्क तो हर कोई करना चाहता है, लेकिन हार्डवर्क को एक राइट डायरेक्शन में करना, दैट इज द वेरी वेरी गुड थिंग। और वही राइट डायरेक्शन ये टिप्स है, अगर आप इन टिप्स को थोड़ा सा समझ लोगे, थोड़ा सा अपना टाइम यहां दोगे और इन टिप्स के साथ आगे मूव करोगे ना, लिटरली बता रहा हूँ बहुत फायदा मिलेगा। आप इस टिप्स को ना करीबन 10, 15, 20 दिन, एक महीना आप यूज करो, आपको खुद ही समझ में आएगा, आपके अंदर चेंज आ जाएगा, लिटरली बता रहा हूँ। तो जैसे सर ने पहले बताया गो थ्रू द सिलेबस तो आप लोगों के लिए नेसेसरी है डियर, ठीक है ना। आपने याद करो लास्ट सेशन में मैंने लिया था, उसमें एक चीज आपको क्लियरली बताया था, आपको आपके एग्जाम का सिलेबस पता होना चाहिए, उस सिलेबस का प्रिंट आउट आपके पास होना चाहिए। जैसे सर ने बोला गो थ्रू द सिलेबस, द नो द इंपॉर्टेंस ऑफ ईच टॉपिक फ्रॉम एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू। सिलेबस का सबसे बड़ा मतलब यही होता है कि आपको इंपॉर्टेंस पता होनी चाहिए हर एक टॉपिक के बारे में, ठीक है ना, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। स्पेंडिंग मोर टाइम ऑन टॉपिक्स दैट कैरी मोर वेटेज इन मोर इंपॉर्टेंट, जैसे मैकेनिकल वालों के लिए फ्लूड का ज्यादा इंपॉर्टेंस है, 25 नंबर तक कहा जाता है 20 से 25 का। तो यार फ्लूड मैकेनिक्स आप पढ़ो ना, फ्लूड मैकेनिक्स ये लिखा है ना, मोर वेटेज, जिस पे ज्यादा वेटेज का है उसको ज्यादा फोकस करना है। जैसे सिविल वालों के लिए बात करूं बीएमसीटी फोकस करो ना, नेटवर्क थ्योरी इलेक्ट्रिकल वालों के लिए नेटवर्क थ्योरी आप उस पे फोकस करो ना, जो ज्यादा मार्क्स का आता है उसमें तो ज्यादा टाइम देना होगा ना यार, ऐसे नहीं करना है कि देखो मैं ये नहीं कह रहा कि आपको टाइम ही नहीं देना हर सब्जेक्ट पे, देना है, बट जो ज्यादा मार्क्स का है आप उस पे ज्यादा फोकस करो, है ना। तो वही चीज है कि आपके पास सिलेबस अगर होगा ना तो आप ज्यादा से ज्यादा टॉपिक्स देख पाओगे, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ पाओगे, आप भटकोगे नहीं रास्ते से, ठीक है ना, भटकना नहीं अपने रास्ते पे चलना है, ठीक है ना। अब आगे आते हैं यार कि जो नेक्स्ट हमारा स्टेप है वो है एलोकेट टाइम क्लेवरली। अगर मैं यहां बात करूं तो आपके पास जो टाइम है, सॉरी सेकेंड स्टेप पे मैं आता हूं सर, दैट इज वॉट ये रहेगा हमारा स्ट्रेटजी टू सॉल्व। पहले तो आपके पास सिलेबस आ गया, फिर सेकेंड पॉइंट है कि आपके पास सॉल्व करने की स्ट्रेटजी होनी चाहिए। क्या सॉल्व करने की? प्रीवियस ईयर पेपर्स अगर आपके पास है, ठीक है ना, प्रीवियस ईयर पेपर्स अगर आपके पास है तो आप उस पर फोकस करो। जब आप सिलेबस कर लोगे यार, सिलेबस निकालवा लोगे तो आपको पता चल जाएगा कि कौन कौन सा टॉपिक कितना है, क्या है, कैसे है, कौन सा ज्यादा वेटेज का है, कौन सा कम वेटेज का है। तो यार आप जब पढ़ाई करोगे तो उसके साथ साथ ना अपने प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर सॉल्व करना बहुत जरूरी है। प्रीवियस ईयर पेपर सॉल्व इसलिए करना चाहिए माय डियर, क्योंकि प्रीवियस ईयर पेपर के थ्रू ना आपको पता चलता है कि आपका लेवल क्या है, आपको आपका अपना लेवल पता चलता है। दूसरा,
आपको एग्जाम के आए हुए क्वेश्चन पता चलते हैं, आप अपने आप को कंपेयर कर पाते हो कि यार मैं कर पा रहा हूं कि नहीं कर पा रहा हूं। तो प्रीवियस ईयर पेपर तो करना चाहिए, इंसान को करना ही चाहिए। मैं इसलिए नहीं करना चाहिए कि यहीं से क्वेश्चन आ जाएगा दोबारा, इसलिए करना चाहिए ताकि आपको उस टाइप के क्वेश्चन आपको पता रहेंगे कि हाँ भाई इस टाइप का आ रहा है, चाहे वो टेक्निकल हो चाहे वो नॉन टेक्निकल हो, प्रीवियस ईयर पेपर तो करना ही करना है, ठीक है ना। चलते हैं तीसरे पॉइंट पे, तीसरे पॉइंट पे चलते हैं पल्लव सर के पास। जी सर। चलिए, जैसे सर ने दूसरी चीज बताई कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस के बारे में, उसके बाद आपको क्या करना, अलोकेट द टाइम। यस माय डियर, आपको जो टाइम करना है ना, टाइम को एक सिस्टमेटिक वे में डिवाइड करना। ऐसा नहीं कि जैसे अगर हम बात करें नॉन टेक का क्वेश्चन इंजीनियर्स भी कहते हैं, तो उसमें ये जो है कि उसने लगा दिया कि भाई मैं मेरा जो मैक्सिमम टाइम है मैं नॉन टेक में भी हूं, तो मैं नॉन टेक में अपना मैक्सिमम टाइम दे। नो, अकॉर्डिंग टू द वेटेज दी कि भाई आपने क्या कहा टाइम को, और अपने हिसाब से करिए, अपने हिसाब से। ऐसा नहीं कि सजीव शर्मा जी के लड़के ने ऐसा करा या फिर फ्रेंड ने ऐसा करा या फिर टीचर ने ऐसा करा, क्योंकि आप देखिए मैंने और सर ने आपसे ये बिल्कुल भी अभी तक नहीं कहा कि आप जो है इतना टाइम इसे दीजिए। तो मैंने जब लास्ट सेशन में सर के साथ किया था, तो मैंने आपको लास्ट सेशन में भी ये कहा था कि आप डिसाइड करिए कि आपको क्या लगता है कि आप कितने टाइम में टेक्निकल क्वेश्चन को कवर कर सकते हैं, कितने टाइम में आप नॉन टेक्निकल क्वेश्चन को कवर कर सकते हैं, क्योंकि सभी स्टूडेंट की एफिशिएंसी अलग अलग होंगे रिगार्डिंग द टेक्निकल सब्जेक्ट, रिगार्डिंग द नॉन टेक सब्जेक्ट। तो ये आप पर डिपेंड करता है कि भाई आप कितना टाइम उसमें लेते हैं। आप ऐसा नहीं कि आप ये सोचे कि मैं आपको बता दूं कि यार मेरे अकॉर्डिंग भी बता देता हूँ कि आप टेक्निकल में 3 घंटे लीजिए, आप नॉन टेक्निकल में 1 घंटे लीजिए। भाई आप कैसे बता सकते हो भाई टेक्निकल क्वेश्चन जो है मैंने अच्छे से पढ़ा है कॉलेज में, मुझे जो है कम टाइम लगेगा, नॉन टेक में ज्यादा लगेगा। हो सकता है कि मैंने जो है सर नॉन टेक में मुझे कम टाइम लगता है, एडवांस से जो चीजें उसके लिए जनरल नॉलेज जिसमें मैं पहले से सारी चीजें पढ़ते आ रहा हूँ। तो ये आप पर डिपेंड करता है, आप किसी दूसरे के कहने पर, इवन टीचर्स के कहने पर भी नहीं कि टीचर्स आपको कहे इतना टाइम है ना, ये टाइम अलोकेट आपको ही करना है अपने बेसिस पर। यस, आप अपने अंदर जाके एक बार अच्छे से सोचिए कि यस मेरा टेक्निकल क्वेश्चन कितना स्ट्रांग है, मेरा नॉन टेक क्वेश्चन कितना स्ट्रांग है, उसके बेसिस पर डिसाइड करिए कि यस मुझे जो है कितना टाइम देना है। और एक बार जब आप दे दें टाइम ड्यूरेशन, फिर उसको 1 वीक तक अप्लाई करिए, और उसे 1 वीक के बाद आप देखिए कि आपका परफॉर्मेंस कैसा है, कि सर उसमें चीजें वेरी हो रही है या नहीं, मेरा जो जो रिजल्ट है वो अच्छा आ रहा है या नहीं। रिजल्ट अच्छा का मतलब ये नहीं कि आप सोचिए सर एग्जाम दे देंगे क्या एक हफ्ते में, तो रिजल्ट अच्छे का मतलब ये कि जो मैंने प्लान किया था उसके प्लान के अकॉर्डिंग सब चीजें चल रही है या नहीं। अगर अकॉर्डिंग टू द प्लान चले तो बिल्कुल आपका रिजल्ट बहुत अच्छा, आपको चीजें बहुत अच्छे दे रहे हैं, पता है। पर अगर आपके अकॉर्डिंग टू द प्लान नहीं चले तो फिर एक बार और आपको पॉजिटिव आउटपुट मिल रहा है तो उस पॉजिटिव आउटपुट पर ही स्थिर रहे थ्रू आउट द ईयर। जब तक आप प्रिपरेशन कर रहे हैं, जब तक आपका एग्जाम नहीं हो जाता, तब तक आप उस पर स्थिर रहे, बार बार उसे चेंज ना करें। ओके, चलिए नेक्स्ट स्ट्रेटेजी आती है आपकी प्रैक्टिस एंड टेकिंग मॉक टेस्ट। तो आलोक सर, ये जो नेक्स्ट चीजें हैं इस पर मैं आपसे एक चीज इसमें पूछना चाहता हूँ, प्रैक्टिस एंड टेकिंग मॉक टेस्ट, क्योंकि SSC रही एग्जाम में आप देखते हैं कि सर हमें जो है 1 मार्क क्वेश्चंस भी आते हैं, जब हम मेंस में जाते हैं तो सर लेंथी क्वेश्चंस भी आते हैं। तो किस प्रकार से सभी स्टूडेंट को अपनी प्रिपरेशन करना चाहिए, किस प्रकार से उसे प्रैक्टिस करना चाहिए और किस प्रकार से उसे टेस्ट सीरीज को फॉलो करना चाहिए? बिल्कुल सर, अभी अगर मैं बात करूं यहां प्रैक्टिस एंड टेकिंग मॉक टेस्ट की, तो जब स्टूडेंट अपना सिलेबस देख लेता है, जब प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करने लग जाता है, टाइम को सही तरीके से क्लेवरली एलोकेट करता है कि भाई रीजनिंग के लिए मुझे एग्जाम में 60 मिनट में देने हैं, GS के लिए 15 मिनट, ऐसे करके मतलब रीजनिंग 45 मिनट, 15 मिनट GS, 1 घंटे टेक्निकल, या आप इस तरीके से आप कंटिन्यू कर सकते हैं, ठीक है ना। तो प्रैक्टिस एंड मॉक टेस्ट की अगर मैं बात करना चाहूँ, दैट इज़ अ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। और अगर मैं यहाँ बात करूँ माय डियर, देखो ठीक है ना, किस तरीके से आपको इनहेंस करना है अपने प्रैक्टिस को, तो अगर मैं बात करूं, व्हेन यू आर अटेम्प्टिंग द मॉक टेस्ट फॉर SSC JEE, योर गोल शुड बी टू ऑप्टिमाइज टाइम अकॉर्डिंग टू डिफिकल्टी लेवल एंड कॉम्प्लेक्सिटी ऑफ द क्वेश्चन। दैट इज अ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट थिंग, कि आपको ना ये पता होना चाहिए कि आपका जो गोल है
कि आपको टाइम को ऑप्टिमाइज करना है, क्या करना है, ऑप्टिमाइज द टाइम, टाइम को ऑप्टिमाइज करना है मतलब और छोटा करना है भाई, अपने अपने आप को ऐसा बना के रखो कि अकॉर्डिंग टू कैसा डिफिकल्ट लेवल एंड कॉम्प्लेक्स क्वेश्चन के हिसाब से, ठीक है, एकदम डिफिकल्ट से डिफिकल्ट लेवल का क्वेश्चन आ जाए, कॉम्प्लेक्स से कॉम्प्लेक्स क्वेश्चन आ जाए, तो भी आप टाइम पे पूरा पेपर कर पाओ। क्योंकि मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट क्या होते हैं ना कि यहां जो होता है ना कि प्रैक्टिस इस तरीके से नहीं लगा पाते या स्ट्रेटजी ऐसा नहीं कर पाते कि उनका ना ये सब जो चीज है ना ये सब छूट जाता है, ये सारी चीजें ऐसे के ऐसे ही छूट जाती, ठीक है ना, पेपर ही पूरा नहीं अटेम्प्ट कर पाते। एक घंटे में 200 क्वेश्चन, सॉरी 2 घंटे में 200 क्वेश्चन होता है भाई, वो 100 क्वेश्चन, 120 क्वेश्चन, 130 क्वेश्चन कर पाते हैं, हो ही नहीं पाता उनसे। इसका रीजन क्या है सर? उस तरीके से प्रैक्टिस ही नहीं किया सर, क्वेश्चन डिफिकल्ट आ गया इसलिए नहीं किया। यार बहाने तो 100 होंगे पर प्रैक्टिस उस तरीके से करो ना कि कुछ भी हो उस तरीके से हम लोग सब हमारा अच्छा हो, दैट्स इट। सिलेक्शन लेना है अगर तो दुनिया रिजल्ट मांगती है, हमेशा याद रखना। अगला पॉइंट, अटेम्प्टिंग ए मॉक टेस्ट विल लेट यू नो द अमाउंट ऑफ टाइम दैट यू स्पेंड ऑन ईच क्वेश्चन। मॉक टेस्ट देने से आपको पता ये चलता है कि आपको पर्टिकुलर क्वेश्चन पे कितना टाइम स्पेंड हो रहा है या कितना टाइम लग रहा है आपका, कितना लगाना है, किस क्वेश्चन पे कितना टाइम देना है। अब एक बच्चे ने कहा कि सर मुझे पता चल गया एसएससी में एक क्वेश्चन पे कितना टाइम देना है। मैंने कहा कैसे? कह रहा सर ये तो बहुत आसान था। मैंने कहा कैसे तुम्हें पता था? कह रहा सर 200 क्वेश्चन थे। हमने कहा ठीक है। कह रहा सर 120 मिनट थे तो मैंने तो 120 मिनट से डिवाइड कर दिया। हमने कहा तब? कह रहा सर डिवाइड करने के बाद मुझे पता चल गया कि कितना किस पे देने का है। तो जब डिवाइड करोगे तो आपको पता चलेगा कि 1.67 मिनट एक क्वेश्चन पे देना है, ठीक है ना। आई थिंक सॉरी उल्टा हो गया, ठीक है ना, 200 क्वेश्चन 120 मिनट, ठीक है ना, उल्टा कर लो, ठीक है ना। तो आपको पता चल जाएगा कि 120 मिनट में 200 क्वेश्चन तो आपको कितने करने हैं, एक मिनट में कितने क्वेश्चन, ठीक है ना, आप उल्टा करके देख सकते हो। तो आपको पता चल गया 0.6, अगर मैं इसको अगर देखूं 0.6 मिनट अगर मैं यहां देखूं तो यानी कि सर 36 सेकंड में सर एक क्वेश्चन कर लेना। मैंने कहा सर चिंटू? कह रहा हां सर। मैंने कहा सर मैं प्रैक्टिस कर रहा हूं 36 सेकंड के हिसाब से। मैंने कहा ये बताओ चिंटू, अगर ये क्वेश्चन पूछेगा, सुनना मेरी बात ध्यान सुनना, अगर तुमसे ये क्वेश्चन पूछेगा कि मानव शरीर में कुल कितनी हड्डियां होती हैं, तो इसको सोचने में भी तुमको 36 सेकंड लगेगा। अगर तुमसे ये पूछेगा भारत के प्रधानमंत्री कौन है, वो भी सोचने में तुमको 36 सेकंड लगेगा, ठीक है ना। तुमसे ये पूछेगा भारत की राजधानी क्या है जीएस में, तो उसमें भी तुम्हें 36 सेकंड लगेगा। कह रहे नहीं सर। मैंने कहा तुम 36 सेकंड कह रहे थे, माई डियर 36 सेकंड सोचना बड़ा आसान है, लेकिन मैं इसलिए हमेशा बोल रहा हूं। अच्छा एक चीज बताओ, अगर मैं तुम्हें एक नंबर सीरीज का क्वेश्चन दे दूं, ठीक है ना, एक रीजनिंग में नंबर सीरीज वाला, न्यूमेरिकल नंबर सीरीज वाला, सोचना पड़े भयंकर, क्या वो 36 सेकंड में हो पाएगा? नहीं हो पाएगा, तो फिर कैसे करोगे? तो सर 36 सेकंड तो फिर बस एक कहते छलावा है, ठीक है ना, कि बस ऐसे ही है सर 36 सेकंड सोचने वाली बात है। अगर मैं यहां एक पॉइंट की बात करूं तो मेरा पॉइंट बस एक है कि आपको किस क्वेश्चन पे कितना टाइम देना है, दैट इज द वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। जैसे मैंने अभी आपको बताया भाई ये रूल मत अपनाना, मैंने आपको कहा ना यार देखो मैं अपना लिखूंगा मैं तुम्हारा लिखूंगा, ठीक है ना, ये है मेरी आदत थी सबसे पहले टेक्निकल करने की। अब हालांकि तुम्हारी यहां आदत बदल सकती है, जीएस रीजनिंग और ये। अब देखो मैं जनरली अपने बारे में अगर कहूं तो मेरा टेक्निकल होता था 45 मिनट, 45 मिनट में बड़े आसानी से मैं 100 टेक्निकल भर सकता हूँ, ठीक है ना, ये मेरे को अपने ऊपर भरोसा था और मैंने किया भी है, ठीक है ना। जीएस जो है अगर मैं बात करूँ तो मैंने 15 मिनट मैक्सिमम रखता हूँ और रीजनिंग को पूरे 60 मिनट देता हूँ। अब तुम कहोगे अरे सर ऐसा कैसे, हम तो रीजनिंग को 45 देते हैं, टेक्निकल को 1 घंटा देते हैं, जीएस 15 मिनट, समझ रहे हो? तो भाई मैं रीजनिंग को इसलिए 60 मिनट देता हूँ क्योंकि मुझे पता है रीजनिंग ही ऐसा है जिसमें मेरे 50 में 45 नंबर आ जाएंगे। और ये मेरे को ही नहीं, ये आपको भी पता है, आपके भी आ सकते हैं, 45 नंबर तक आराम से खींच सकते हो। यस और नो? तो जिस चीज से नंबर गेन करना है उसमें कहे कम टाइम दे रहे हो, उसको तो सोच समझ के रखो। सर टेक्निकल से भी तो गेन करना है ना? हमने कहा बिल्कुल करना है,
तुम टेक्निकल के क्वेश्चन थ्योरेटिकल टाइप के होते हैं, कुछ ही न्यूमेरिकल होते हैं, 10-12 क्वेश्चन न्यूमेरिकल होता है, ज्यादा से ज्यादा 15 क्वेश्चन न्यूमेरिकल होगा, वो भी फॉर्मूला बेस, जिसमें वैल्यू रख के निकालनी पड़ेगी। अदरवाइज 85 क्वेश्चन थ्योरी होता है। जैसे तुमसे पूछेगा, बताओ आइडियल फ्लूड कौन सा है, बताओ कौन सा ग्राफ है न्यूटोनियन का, बताओ सियर स्ट्रेस डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू रेट ऑफ सियर स्ट्रेन कौन सा लॉ है, बताओ विस्कोसिटी का यूनिट क्या है, ऐसे ही तो क्वेश्चन पूछता है तुमसे। हाँ सर, सर 85 क्वेश्चन जो थ्योरी है अप्रॉक्स, उस 85 क्वेश्चन में से 75 क्वेश्चन टू द पॉइंट डायरेक्ट होता है, डायरेक्ट होता है, डायरेक्ट लाइन बाय लाइन क्वेश्चन होता है, वन वन लाइनर क्वेश्चन। 45 मिनट में से ना तुम 30 मिनट में करीबन 60 क्वेश्चन कर सकते हो, लिटरली बता रहा हूं, अगर तुम्हारी प्रैक्टिस काफी अच्छी है 15 मिनट में आराम से सोचते सोचते कर लोगे। ये मैं अपनी स्ट्रेटजी बता रहा हूं भाई, तुम्हारी स्ट्रेटजी हो सकती है इसमें चेंज हो सकता है किसी का यहां 45, किसी का यहां 60 जा रहा, ठीक है ना, बट ये मेरे हिसाब से, मैंने आपसे कहा नहीं ये आपके हिसाब से होगा, ये मेरे हिसाब से मत लिखना, ये मैंने अपना लिखा है, ठीक है ना, मिनट के हिसाब से। तो अटेम्प्टिंग ए मॉक टेस्ट, आप मॉक टेस्ट अटेम्प्ट करो, ठीक है ना, लेट यू नो द अमाउंट ऑफ टाइम स्पेंड ऑन ईच क्वेश्चन, और आपको पता चलेगा किस क्वेश्चन पे कितना अटेम्प्ट, कितना टाइम स्पेंड करना है, ठीक ना, आपको सच्चाई पता चलेगी कि आपको कब कितना और कैसे अटेम्प्ट करना है, ठीक है ना। After finish the mock test, सुनना ध्यान से देखना, After finish the mock test, carry out a detailed analysis of your performance. ये नहीं करते students, क्या आप लोग ये करते हो, ठीक ना, सर मेरे तो मैंने पेपर दिए, सर मेरे टेस्ट में ना पहले टेस्ट में 200 में से 80 नंबर आए, सर इतने में सिलेक्शन तो होगा नहीं, हमने कहा नहीं होगा, तो गलती क्या, वो तो चेक करो, ये तो करोगे नहीं, बस 200 में 180 आ गया, 150 रैंक आ गया, उसमें खुश हो। डिटेल्ड एनालिसिस, अब आपके जो 120 क्वेश्चन गलत हुए हैं, ठीक है ना, वो कैसे हुए, 120 तो उससे मतलब ये 120 क्वेश्चन गए कहां, 120 पोर्शन गया कहां, अगर 80 आया तो 120 गया कहां, आप उसके पीछे भागो। अच्छा, जो क्वेश्चन गलत हुआ, क्या हुआ, क्यों हुआ, कैसे हुआ, उसके पीछे भागो। नोट डाउन, ध्यान से देखो, बहुत सही चीज लिखी है, नोट डाउन द टाइप ऑफ क्वेश्चन दैट यू आर फ्रीक्वेंटली गेटिंग रॉन्ग, उस क्वेश्चन को एक शॉर्ट नोट्स में लिख लो कि तुम उस क्वेश्चन को बार बार गलती कर रहे हो, अगेन एंड अगेन गलती करे जा रहे हो, एंड प्रिपेयर फॉर द वेल अंटिल योर मास्टर द टाइप। जैसे अब कुछ स्टूडेंट का फ्लूड काइनामेटिक्स में बड़ी गलतियां होती है, ठीक है ना, तो भाई उस टॉपिक को एकदम अच्छे से कर लो, A1 लेवल पे पढ़ लो, ठीक है ना, और उससे कोई क्वेश्चन गलत नहीं होना चाहिए। ये मैंने जड़ की बात बताई है, मैक्सिमम फ्लूड मैकेनिक्स के अंदर मैक्सिमम स्टूडेंट्स का फ्लूड काइनामेटिक्स वाला पार्ट गलत होता है, ये बात आप अपने दिल पर रख के पूछो, आपको पता चल जाएगा कि फ्लूड काइनामेटिक्स में आपसे गड़बड़ी होती है कि नहीं, क्यों, क्योंकि सर वो फॉर्मूला है और उसमें समझने वाली चीज है, उसमें डेरिवेटिव है, उसमें पोटेंशियल फंक्शन स्ट्रीम फंक्शन कहां से कैसे जा रही, वो समझना पड़ता है, तब जाके क्वेश्चन सॉल्व होता है, ठीक है ना, तो वो सब चीजों के पीछे आपको दौड़ना पड़ेगा। तो ये मैंने एक ऐसा टॉपिक बताया जो जनरली बच्चों को गलत होता है। तो आपको अगर लग रहा है कि यार फ्लूड काइनेटिक्स का क्वेश्चन गलत हो रहा है यार बार बार, यार बॉयलर से क्वेश्चन आ रहा है गलत हो रहा है, यार डिफ्लेक्शन और बीम का क्वेश्चन बार बार गलत हो रहा है, तो भाई उसके पीछे पड़ जाओ, और तब तक उस टॉपिक के पीछे पड़ जाओ जब तक वो तुम्हारा एकदम A to Z सही ना हो जाए। देन मेक ए स्ट्रेटजी वाइल अटेम्प्टिंग द क्वेश्चंस, एक स्ट्रेटजी बनाओ क्वेश्चन को अटेम्प्ट करते समय। जैसे फर्स्ट अटेम्प्ट ओनली दोज विच आर यू आर 100% श्योर, जैसे पेपर अटेम्प्ट करने का, इसको थोड़ा हटाते हैं, जैसे मेरे पास 200 क्वेश्चन है, तो यार 200 क्वेश्चन है मेरे पास, तो पेपर अटेम्प्ट करने का तरीका क्या है, एक साइड से करना शुरू कर दिया, टेक्निकल करना है तो एक साइड से करना शुरू कर दिया, और एक साइड से लगातार करना शुरू कर दिया, और जो मेरे को आता है पहली बार में मैंने वो सब कर दिया, तो ये टेक्निक होनी चाहिए, फर्स्टली अटेम्प्ट दोज विच आर यू आर 100% श्योर, ठीक है ना। तो तुम स्टार्टिंग के 20 मिनट में ना, अगर टेक्निकल मान लो 100 क्वेश्चन टेक्निकल है, स्टार्टिंग का 20 मिनट ना तुम बस एक बार पढ़ पढ़ के डायरेक्ट आंसर कर रहे हो जो तुम्हें आता है, बहुत आसानी से कर जाओगे, 40-50 क्वेश्चन तो आसानी से उड़ा दोगे, लिटरली बता रहा हूं। इसके बाद देन मे मार्क
द वंस विच यू आर 50% श्योर, जिसपे तुम 50% श्योर हो उस पर हल्का सा मार्क्स लगा दो, अदरवाइज ऑनलाइन है तो ऑनलाइन में पर्पल कलर का एक बटन होता है ऑनलाइन में, तो उसको दबा के रखा करो, ठीक है ना, जिसपे 50% श्योर हो। देन स्किप द वंस यू आर अनयूज्ड द एसएससी जे एग्जाम, इससे क्या होगा ना तुम्हारा निगेटिव मार्किंग से तुम बच जाओगे। इस बार बहुत सारे बच्चे ना बस सोच लो बच गए हैं, 111 नंबर आ गया कि स्टूडेंट का ईडब्ल्यूएस में क्वालिफाई हो गया, 110 नंबर कट ऑफ था तो बच गए हैं, जनरल कैटेगरी थे अभी ईडब्ल्यूएस हुए तो बच गए हैं इस बार। तो माय डियर जस्ट जो कट ऑफ से क्लियर हो रहे हो ना, ठीक है आप क्लियर तो हो लेकिन ऐसा नहीं होना चाहिए, आपका अच्छा खासा कट ऑफ से ऊपर नंबर होना चाहिए, 10-15 नंबर ज्यादा होना चाहिए, ऐसे प्रैक्टिस करो, ठीक है ना। तो ये तरीका है आपको मॉक टेस्ट प्रैक्टिस करने की, ये तरीका अपनाओ, अपना टाइम खुद समझो जितना टेस्ट दोगे, ठीक है ना। अब मैं लेकर चलता हूं पल्लव सर के पास अपने, अभी हम लोग सैलरी डिस्कस करेंगे एट द एंड, इस सेशन के एंड में सैलरी डिस्कस होगी, ठीक है। अब चलते हैं अगले पॉइंट पे, एनहेंस योर टाइम मैनेजमेंट स्किल, अब सर बताएंगे। यस सर, चलिए चलिए तो आगे की तरफ चलें। ओके चलिए आ जाइए, नेक्स्ट उस पर चलते हैं। नेक्स्ट स्ट्रेटेजी हमारी किस पर रहती है, नेक्स्ट है दो पॉइंट में आपको एक कंप्लीट वे में बताता हूँ, एनहेंस योर टाइम मैनेजमेंट स्कीम। माय डियर इसका मतलब क्या है, अगर आप देखें तो टाइम मैनेजमेंट आपकी हर चीज में इंपॉर्टेंट, कोई भी काम करो, चाहे आप कॉम्पिटेटिव एग्जाम करिए, चाहे आप कोई भी वर्क करिए जैसे घर कंस्ट्रक्शन करने का, या फिर आप लेटर सपोज कोई फॉर्मर है वो भी हर चीज में टाइम को उसे मैनेज करना पड़ता है, क्योंकि अगर उसने लेट फसल बोया तो फसल जो है नेक्स्ट टाइम बारिश आ जाएगी तो फसल खराब हो सकती है, टाइम पर उसने दवाइयां नहीं दी तो प्रॉब्लम हो सकती है। तो टाइम मैनेजमेंट भाई कोई एक भी ऐसी चीज नहीं होगी लाइफ में जिसमें टाइम मैनेजमेंट आपके लिए इम्पोर्टेंट ना, तो आपके लिए फिर तो आप कॉम्पिटेटिव एग्जाम के प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आप समझ ही सकते हैं कि आपके लिए टाइम मैनेजमेंट कितना ज्यादा इम्पोर्टेंट होगा। तो आप टाइम मैनेजमेंट के लिए भाई आप जब भी एग्जाम के प्रिपरेशन करें टाइम मैनेजमेंट का आप जरूर ध्यान रखें। अब सर जी कैसे उसमें, मैं ये इसमें ना टाइम मैनेजमेंट या कोई भी एग्जाम के लिए प्रिपरेशन करते हैं ना, मैं आपको कुछ चीजें आपके लिए इम्पोर्टेंट कहता हूँ कि ये चीजों पर ध्यान रखें। फर्स्ट थिंग, पहली चीज देती है आपकी क्या, फर्स्ट थिंग इज योर स्पीड, सेकेंड वन इज योर एक्यूरेसी, और ये सभी चीजें मैं टाइम मैनेजमेंट के उसमें ही देता हूँ। तो आप थर्ड पॉइंट पे उसमें क्या कह सकते हैं, टाइम मैनेजमेंट, ओके, एंड द फोर्थ वन इज कंटेंट और कंसर्न। ये जो चार चीजें है ना मैं देती, ये आपके किसी भी एग्जाम को निकालने के लिए सबसे बड़ी चीज है। मैं कोई भी एग्जाम की बात करता हूँ तो ये चीजें हमेशा डिस्कस करता हूँ ना। सर जी हम तो टाइम मैनेजमेंट पर डिस्कशन कर रहे थे, मैं ये टाइम मैनेजमेंट में अगर बात करें तो टाइम मैनेजमेंट का मतलब क्या है, टाइम मैनेजमेंट आपके अंदर क्या है कि चाहे आप एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं प्रिपरेशन मोड में, तभी आपको अपना टाइम मैनेज करके चलना पड़ेगा कि भैया टेक्निकल और नॉन टेक को कितना टाइम देना है, कहीं ऐसा ना मैं टेक्निकल को ज्यादा दे रहा हूँ इसी वजह से मैं नॉन टेक वाला पोर्शन ही नहीं कर पाया, या फिर मैं नॉन टेक वाला पोर्शन कर रहा हूँ तो मैंने जो है टेक्निकल वाले पर ध्यान ही नहीं दिया, तो उसके उसमें आपको टाइम मैनेजमेंट। फिर आप एग्जाम देने के, एग्जाम देने के बाद फिर पेपर सॉल्यूशन कर रहे हैं, तो ऐसा नहीं कि जैसे अभी सर ने आपको बताया कि अप्रॉक्स जो आपके जीरो आपका कितना था 36 सेकंड है ना आपके अप्रॉक्स, आपको ये सोचे कि भाई इतने उसमें एक क्वेश्चन हो जाएगा, नो, आपको डिपेंड करता है कि क्वेश्चन आपका टेक्निकल का है, नॉन टेक का है, न्यूमेरिकल का है, थ्योरी का है, आपको उसके अकॉर्डिंगली वहां पर टाइम मैनेज करना। मीन्स टाइम मैनेजमेंट आपके हर जगह पर रहेगा, आप ड्यूरिंग योर प्रिपरेशन, आप एसएससी जेई की प्रिपरेशन कर रहे हो, आप एसएससी जेई का एग्जाम दे रहे हो, आप एसएससी जेई के मॉक टेस्ट दे रहे हो, आपके हर टाइम पर आपके टाइम मैनेजमेंट रहे। नाउ अब आपने कहा कि मैंने टाइम मैनेजमेंट के बारे में देखते कि हमें टाइम मैनेजमेंट तो कर लूंगा, अब टाइम मैनेजमेंट में करने में ना भाई ऐसा ना हो मैंने कहा कि हाँ टाइम मैनेजमेंट में इस हिसाब से कर लूंगा, बट इम्पोर्टेंट क्या है, इम्पोर्टेंट ये है कि भैया आप उसमें एक्यूरेसी का भी ध्यान रखें, ऐसा नहीं कि आपने डिवाइड कर लिया भाई मुझे टाइम मैनेजमेंट करना है, एक काम करते दो घंटे का पेपर, एक घंटा में जो है हमारा जो है 70% अप्रॉक्स हमारा टेक्निकल और हमारा जनरल इंटेलिजेंस की चीज आती है, तो मैं काम करता हूँ मैं जो है इससे 75% इससे रिमेनिंग टाइम, ना
ऐसा नहीं करना, आपको एक्यूरेसी का ध्यान रखते हुए करना है। ऐसा नहीं टाइम मैनेजमेंट करने के चक्कर में कि भाई मैंने इसे आधा घंटा इस टॉपिक के लिए दिया था, आधा घंटा मैंने इस पेपर का इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए दिया था, मैंने दिया था तो उसके चक्कर में कुछ भी कर रहे हैं, पास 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 क्वेश्चन को सही से पढ़ भी नहीं रहे, चीजों का ध्यान भी नहीं रख रहे। ऐसे में आपको जो चीजें आती है वो भी गलत कर देंगे। उसमें आपको किसका भी ध्यान रखना है, एक्यूरेसी का भी ध्यान रखना है कि जो चीज आप कर रहे हैं वो एक्यूरेसी के साथ वो आपको करेक्ट हो। ऐसा नहीं मान लीजिए आपने किसी उसमें 50 सेकंड्स भी दिए, बट 50 सेकंड आपने क्या कहा कि सर उसमें अगर किसी क्वेश्चन में मैंने 1.5 मिनट भी लगाया है, ऐसा नहीं कि वो आप गलत कर, अब 1.5 मिनट अगर आपका यूं ही वेस्ट हो गया क्वेश्चन गलत करने में, तो एक लॉस आपका कि भाई क्वेश्चन में मार्क्स नहीं मिले, ये सबसे बड़ा लॉस। दूसरा लॉस कि भाई इतना टाइम भी चला गया, क्योंकि एग्जाम में हमारे लिए दोनों इंपॉर्टेंट है, मार्क्स एंड टाइम दोनों चीजें वेस्ट हो गई। इसलिए आपको उसमें एक्यूरेसी का भी ध्यान रखना है। एक्यूरेसी का ध्यान किस किन चीजों पर आता है, जैसे यूनिट के उसमें ध्यान रखना, न्यूमेरिकल वैल्यूज जो दी गई उस पर ध्यान रखना, क्या कंसेप्ट पूछा गया उस पर ध्यान रखना कि क्या चीजें हमसे पूछी गई, ऐसा तो नहीं आप क्वेश्चन को गलत इंटरप्रिटेट कर इन चीजों का। बात आती है स्पीड की, उसमें स्पीड माइंडेड मैं आपको बता चुका हूँ कि आपको स्पीड का कैसे ध्यान रखना। नेक्स्ट आता है कंसेप्ट। नेक्स्ट अगर मैं बात करूँ कंसेप्ट का, तो कंसेप्ट से मतलब क्या है, कंसेप्ट से मतलब ये है कि जब आप अपनी प्रिपरेशन कर रहे हैं तो सारी चीजें एक्सेप्ट ना करें कि भाई मुझे जो है इसको खत्म करना है तो मैंने उसे जल्दी जल्दी के में खत्म कर दिया। हाँ, जब आप प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आप टाइम को ऐसे मैनेज करें कि जो टॉपिक आपका डिफिकल्ट टॉपिक है जिसमें आपके ज्यादा मार्क्स आता है उस पर आप ज्यादा टाइम दें, उस पर ज्यादा टाइम के साथ साथ उस पर ज्यादा फोकस करें, उसके कंटेंट पर ज्यादा फोकस करें, उसके जितनी पॉसिबल वैरायटी तो सभी पॉसिबल वैरायटीज पर ध्यान दें। तो आपके लिए अगर आपको कोई भी एग्जाम दिया गया ना, तो आपको स्पीड, एक्यूरेसी, टाइम मैनेजमेंट एंड आपके लिए कंसेप्ट बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। एंड लास्ट इंपॉर्टेंट थिंग, ये जो सारे पैरामीटर सर और हमने डिस्कस किए उसमें लास्ट इंपॉर्टेंट थिंग आपकी क्या आती है माय डियर, कि आप सभी लोग अपनी मिस्टेक से सीखे। मिस्टेक से सीखे मतलब मैंने अभी आपसे स्टार्टिंग में ही कहा कि अगर आपने अपना टाइम को डिस्ट्रीब्यूट करके जब आप प्रिपरेशन कर रहे हैं कि सर मैं इस वे में मैंने इतना टाइम टेक्निकल का रखा है, इतना टाइम नॉन टेक का रखा है, और जब आप टेस्ट देंगे या फिर टेस्ट नहीं भी देते और एक हफ्ते बाद अपने आपके प्रिपरेशन लेवल को एनालाइज करिए, फिर उसमें ये देखिए कि मैं एक्चुअल में सही जा रहा हूँ या नहीं। अगर मैं सही नहीं जा रहा हूँ तो सर मैं मिस्टेक कर पा रहा हूँ। अब उसको चेक करने का आपके डिफरेंट डिफरेंट वेज है। पहला तरीका यह है कि आप मॉक टेस्ट, सबसे बेस्ट तरीका क्या है, मॉक टेस्ट दिया, आपने देखा कि भाई मेरे मार्क्स उतने नहीं आ रहे जिस वे में मैंने प्रिपरेशन करी, जितना मैंने टाइम अलॉट किया था, जितना चीजें मैंने डिसाइड की थी उसके अकॉर्डिंगली नहीं आ रहा है। इसका मतलब क्या है कि भाई मैंने जो चीजें करी है, मेरी जो मिस्टेक्स है, उन मिस्टेक्स से सीखूं कि मैं इसमें गलती क्या कर रहा हूँ, इसमें मैं स्पीड की वजह से गलती कर रहा हूँ यहाँ पर, उसमें मैं टाइम मैनेज नहीं कर पा रहा हूँ उसकी वजह से गलती कर रहा हूँ वहां पर टेस्ट में, या फिर मेरे कंसेप्ट सही से क्लियर नहीं है उसकी वजह से मिस्टेक हो रही है, या फिर आपको ये चीजें कि मतलब ओवरऑल गलती ओवरऑल रीजन है क्या, और उस रीजन को आपके अलावा कोई अच्छे से नहीं पहचान सकता। आप कहें कि सर मैं मेरी शीट आपको दे देता हूँ आप एनालाइज करके बता दीजिए, मैं ये भी नहीं कर सकता, कोई टीचर भी नहीं कर सकता, क्योंकि उसे पता ही नहीं ना कि जब आप टेस्ट दे रहे थे तो आपने इस क्वेश्चन के बारे में क्या सोचा, आपका कंसेप्ट कैसा था, आपके कंसेप्ट आपको ये बात जरूर बता सकते कि आपने सॉल्व करने के बाद पता है सर ऐसा सॉल्व कर रहा था, उसमें कंसेप्ट में एरर होगा तो टीचर आपको बता सकता है, बट टीचर आपको उसमें ये नहीं बता सकता ना कि आपने किस स्पीड से जा रहे थे आप, उसमें आपने एक्यूरेसी पर जो ध्यान नहीं दिया, उसमें आपने क्या एरर किया, रिगार्डिंग द कंसेप्ट क्वेश्चन आपको सब बता देगा टीचर, बट आपको उसमें क्यों आपने एक्यूरेसी में मिस्टेक हुई, क्या आप उस टाइम पर पूछ रहे थे, किस टाइम से आप जब टेस्ट दे रहे थे तो आप जो है डिस्ट्रैक्टेड उसमें टेस्ट दे रहे थे, किस वे में कर रही है, आपके अलावा कोई और एनालाइज नहीं कर सकते। पहली चीज आप मॉक टेस्ट से सीखे, दूसरी चीज आपकी क्या रहती है, जो दूसरा चीजें जो है ना वो एक मुझे ऐसा लगता है कि इम्पोर्टेंट है, ऐसा है आपके जो फ्रेंड्स, जो भी फ्रेंड्स आपके इस एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं, आपको ना एक वीक में या फिर जब भी आप घूमने जाते हैं उनके साथ या फिर ऐसे ही मिलते हैं आपके ना या बना आप जब भी मिलते हैं उनसे अपने प्रिपरेशन के रिगार्डिंग और उनके प्रिपरेशन के रिगार्डिंग आप डिस्कशन जरूर करें। ऐसा नहीं कि उन्होंने कहा कि मैं 3 घंटे टेक्निकल को दे रहा हूँ आपकी 3 घंटे को टेक्निकल को, आपको प्रिपरेशन के रिगार्डिंग आपको ये क्या आज मेरी ये टॉपिक है पता है इसमें मैंने ये चीजें करी है तो आप तुम बताओ कि क्या क्या चीजें और करना चाहिए, उसमें तो ये पता चलता है कि यार हाँ ये चीजें मैं सही उसमें जा रहा हूँ कि नहीं, मेरी सही डायरेक्शन है या नहीं, फिर उसमें जो चीजें मैंने कर रहा हूँ मैंने सही उसमें करा है कि नहीं, मैंने ऐसा नहीं कि मैंने जो है यार मैं ये बुक भी कर लेता हूँ ये बुक भी कर लेता हूँ ये बुक भी,
एक फोकस जो उसमें आपको चीजें यस माय डियर, अभी अगर मैं बात करना चाहूँ, लर्न जो है आपको अपनी मिस्टेक से ही सीखना है, ठीक ना। आपको जो मिस्टेक होती है, आपसे जो मिस्टेक होती है, आप उस पर फोकस्ड रहें, ठीक ना। एक मिनट होल्ड करेंगे, अभी पल्लव सर भी कनेक्ट हो जाएं। ठीक है, यस तो चलिए स्टार्ट करते हैं, देखते हैं माय डियर। आई थिंक सर अभी ज्वाइन कर रहे हैं, जस्ट अ वेट। और जिस तरीके से अभी सर ने बताया कि जो आप लोग मिस्टेक्स करते हैं उस पर आपको फोकस करना चाहिए, ठीक है ना। ये सारी चीज़ें आपके लिए बहुत ज़रूरी हैं, ठीक है ना। ये एक एक सारी चीज़ें स्टार्टिंग से, क्योंकि देखो ये ऐसा नहीं है, ये सब आप लोग जनरली स्टूडेंट्स क्या होते हैं ना, एग्जाम से 10 दिन 15 दिन पहले ये सब वीडियोस देखते हैं, तब सोचते हैं ऐसा करने का। लेकिन सोचो अगर वही स्टूडेंट स्टार्टिंग की तैयारी से ही, फर्स्ट तैयारी से, अपनी पहली तैयारी से ही अगर ये लगा रहे, ठीक ना, अपनी पहली तैयारी से ही अगर ये सारी चीज़ों पे फोकस करे जितना हम लोग बता रहे हैं, उसके लिए कितना बेटर रहेगा। आई थिंक हमारे साथ पल्लव सर अभी जुड़ चुके हैं, ठीक है। yes, sir, yes. ये चलते हैं पल्लव सर के पास। हम जाने या फिर चीजों को पढ़ाने के उसमें रहते हैं ना, तो सर दूसरी चीजों पर बिल्कुल भी ध्यान नहीं जाता, बिल्कुल फ्लो में आ जाते हैं। दैट्स द रीजन अभी थोड़ा सा ब्रेक हो गया, हमारा ध्यान ही नहीं गया था। चल फिर से मैं आपको एक चीज बता देता हूँ, क्या मैं बता रहा था ये आपको, कि आपके लिए दो चीजें, आप अपनी मिस्टेक के बारे में किन चीजों से सीख सकते हैं। पहली चीज की सबसे पहले आप देख सकते हैं किससे, मॉक टेस्ट, ओके। दूसरी चीज कि आप अपने मिस्टेक्स के बारे में किससे चेक कर सकते हैं, आपके जो भी फ्रेंड्स जो है, आपके फ्रेंड्स जो प्रिपरेशन कर रहे हैं उनका कैसा क्या दे रहा है, वो किस वे में प्लान करके चीजें कर रहे हैं, उनका रिजल्ट कैसा आ रहा है, उनका आउटपुट कैसा आ रहा है, उनके बारे में। देन आप उसके बारे में कि सभी जो मिस्टेक्स मैंने करी बात ये हो गई थी कि भाई इन दो चीजों से हम सीख सकते हैं। मॉक टेस्ट से कैसे कि भाई मैंने ये जो क्वेश्चन किया यार मेरे से बना लो ये क्वेश्चन, ऐसा तो नहीं कि मैंने जो पढ़ा है मेरा कंसेप्ट ही उस तक नहीं गया था, मतलब कि मैंने जितनी चीजें पढ़ी थी उससे बाहर का कंसेप्ट आ रहा है, इसका मतलब क्या मैंने सही डिटेल में पढ़ाई नहीं, या फिर उसमें से सर जो मैंने पढ़ा था उसमें से क्वेश्चन आया मैंने जल्दी जल्दी में मिस्टेक कर दी, या फिर जो क्वेश्चन मैंने अभी करा है उसमें जल्दी की जगह मैंने जो है किसी दूसरी वजह से मिस्टेक कर दी, तो ये चीज आप ही सीख सकते हैं। दूसरी चीज आपको मैंने कहा कि फ्रेंड्स के उसमें सर फ्रेंड्स से क्या फायदा होगा, जो फ्रेंड्स आपके साथ पैदल ही प्रिपरेशन कर रहे हैं उनसे आप डिस्कस करें रिगार्डिंग, जब भी आप ऐसे 10 मिनट 15 मिनट वन आवर जितना भी आप मिलते हैं आपके फ्रेंड्स उनसे आप डिस्कशन करते रहे रिगार्डिंग योर प्रिपरेशन, यार तुमने आज कौन सा टॉपिक पढ़ा, अच्छा ये टॉपिक है, मैंने इस टॉपिक पे ये चीजें पढ़ी थी, तुमने क्या क्या चीजें पढ़ी थी, अच्छा ये, तो उसमें क्या होता है ना आपको ये पता चल जाता है कि ऐसा तो नहीं कि मैंने कोई टॉपिक छोड़ दिया, इससे ना सिर्फ आपको आपके फ्रेंड को भी बहुत हेल्प होती है, अच्छा हाँ हाँ ये इस वे में करना चाहिए, ये टॉपिक हमारे लिए इम्पोर्टेंट है, ऐसा तो नहीं कि जब दोनों ने देखा कि ये वाला टॉपिक है तुमने भी छोड़ दिया या तुमने ये टॉपिक छोड़ दिया है, क्योंकि बहुत बार फिर आता है यार ये टॉपिक इम्पोर्टेंट है ये मैंने पढ़ा है, फ्रेंड को लगता है नहीं भाई ये इम्पोर्टेंट नहीं, फिर आप उस लेकर जाते हैं टीचर के पास, फिर टीचर आपको बताता है तो देखिए आपकी जो मिस्टेक आप कर रहे थे दोनों का रिजॉल्व हो जाएगा, यह सुन तो आप इस वे में सीख सकते हैं। एंड नेक्स्ट थिंग जैसे ही आप ये चीजें करें कि सर ये मॉक टेस्ट और फ्रेंड्स की वजह से जब आप अपनी मिस्टेक को समझ जाए फिर उस मिस्टेक पर वर्क भी करना है, वर्क ऑन योर मिस्टेक मीन्स व्हाट सर, माय डियर वर्क ऑन योर मिस्टेक इसका मतलब ये है कि भैया जो मिस्टेक आप कर रहे हो ना उसे चेंज भी करना है, ऐसा नहीं कि भाई मिस्टेक होते जा रही है होते जा रही है रिपीटेडली उसमें और फिर हम उसके बाद कर ही नहीं गए, उसे इम्प्रूव करने के लिए अपना जितना बेस्ट हो सकता उतना बेस्ट नहीं, उसे सॉल्व करने के लिए जो भी चीजें हो सकती है, जैसे पहले आप क्या कर सकते हैं अपने फ्रेंड से डिस्कस करो कि यार इसका ये क्या सॉल्यूशन था, दूसरा कि अपने जो नोट्स है उन्हें उठाकर देखो कि यार इसमें मैंने ये चीजें पढ़ी थी नहीं हुआ, तीसरा कि यार ऐसी चीजें आ रही जो सिलेबस से मुझे लगता है कि सिलेबस से बाहर है काफी कैसे कनेक्ट कर, तो आप इस वे में अपनी मिस्टेक को रिजॉल्व कर सकते हैं। जैसे इसमें देखा आपने क्या कहा ड्यूरिंग द प्रिपरेशन श्योर यू पे मोर अटेंशन टू व्हाट यू फेल्ड टू अटेम्प्ट ड्यूरिंग द मॉक टेस्ट, या सेम कि मॉक टेस्ट के टाइम पर आप देखो कहां पर आप गलती कर रहे हैं एंड ऑफ, ओके रिमेंबर यू नीड टू लर्न हाउ टू सॉल्व ऑल टाइप्स ऑफ क्वेश्चन आज इन द एग्जाम दे गिव यू
अनडिवाइडेड अटेंशन टू ईच टॉपिक इन द सिलेबस। यस मतलब ये जो चीज आपके सिलेबस में है आप उसमें ये डिवाइड ना कर अब उसमें ये ना डिवाइड करेंगे भैया ये यार ये मेरा टॉपिक फेवरेट है तो इसे पढ़ने में इतना आगे निकल जाए जैसे मैथ से हमारा फेवरेट है और एप्टीट्यूड हम इन पे डील करते तो हम ये नहीं कि मैथ से और एप्टीट्यूड में सिर्फ प्रो में चले जाए कि भाई नहीं ये वाला टॉपिक आया तो इतने प्रो में चले गए कि ज्यादा उस पर टाइम इतना दे दिया कि नहीं ये भी एक प्रकार से आपकी मिस्टेक। ओके देन अगर हम बात करें तो आप अपने उसमें 10 टू 15 क्वेश्चंस और इनके थ्रू आप अपनी मिस्टेक्स को एनालाइज कर सकते। ओके नाउ उसके बाद हम चलते हैं क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स को अभी ये दिमाग में चल रहा होगा कि सभी सैलरी एंड ऑल ये बताइए सर सबसे पहले तो आप ये हमें बताइए कि क्या क्या एसएससी रेंज हमारी सैलरी कैसी है क्योंकि सिलेबस ये सब आपकी ये सब तो बता दिया ये सब तो हम कर लेंगे बट करें तो क्यों करें सर इससे फायदा क्या है बात ये आती है। चलिए भाई उसको आपको बता देते हैं कि आपकी जो सैलरी की अगर हम बात कर रहे हैं बेसिक पे फॉर एसएससी जेई इंजीनियर्स आपके लिए कितना रहता है आपका दिस मच अमाउंट। यस मैं ये आपका बेसिक पे दिस मच अमाउंट के बीच में आपका बेसिक पे फॉर एसएससी जेई के जो एस्पिरेंट्स हैं उन सभी स्टूडेंट्स के लिए रहता है। एंड अगर मैं आपसे बात करता हूँ सैलरी इन हैंड की तो दिस इज द अमाउंट सैलरी इन हैंड आपका रहता है इंक्लूसिव ऑफ ऑल द बेनिफिट्स जो भी आपको बेनिफिट रहते हैं ये सब चीजें तो आप देख सकते हैं कि आपके पास सैलरी भी आपके पास बहुत अच्छी सैलरी आपके आपकी जो बेसिक पे है आपके इन हैंड सैलरी है आप देख सकते हैं कि बहुत अच्छा अमाउंट आपके हाथ में आ रहा है ऐसा कि भाई जिससे आप अपनी लाइफ को एक अच्छे वे में सर्वाइव कर पाएंगे। और आप जानते हैं कि भाई अगर हमारी इसमें गवर्नमेंट जॉब है तो उसके जो अलग अलग जो डिफरेंट डिफरेंट बेनिफिट हमें गवर्नमेंट प्रोवाइड करती है नॉट ओनली द सैलरी उसके अलावा जो चीजें प्रोवाइड करते हैं वो आपकी लाइफ को एक अच्छे वे में जीने के लिए आपके लिए सफिशियंट है। देन नेक्स्ट इसकी बात करते हैं कि सर जी इसमें हमारे लिए कौन कौन से ऑर्गेनाइजेशन कौन कौन से डिपार्टमेंट है कौन कौन से हमारे लिए पोस्ट रहती है जैसे हमने मैकेनिकल को ये बताया था कि आपके लिए जेई मैकेनिकल फिर अगर मैं इलेक्ट्रिकल की बात करूं तो जेई इलेक्ट्रिकल फिर अगर मैं आपसे बात करूं अभी क्योंकि आज हमारा फोकस एसएससी जेई पर है ना तो आप जेई सिविल आपके लिए दिस वन इलेक्ट्रिकल और ये सिविल आपके कौन से उसमें सेंट्रल वाटर कमीशन इसके लिए आप किसमें है भाई आपके लिए डिपार्टमेंट में आपके जो कोई किसी भी पर्सन को लेना वो दो चीजें चाहता है पहली चीज कि भाई मेरी लाइफ एक अच्छे उसमें चले तो लाइफ अच्छे उसमें आप देख सकते हैं कि बहुत ही अच्छे आपके पास पे आता है अलग अलग बेनिफिट्स आते हैं उसके बाद आते कि यार एक अच्छी जगह पर मैं वर्क करूं जहां का जो एनवायरमेंट अच्छा रहे जहां की जो वर्क कल्चर है वो अच्छा रहे और जहां से मुझे अच्छी सीखने को समझने को मिले और लाइफ ना ऐसा रहे कि यस बहुत ही बढ़िया अचीवमेंट है। यस आप सभी स्टूडेंट को यहाँ पर अगर आप देखें तो डिफरेंट डिफरेंट आपके डिपार्टमेंट इनमें आप सभी स्टूडेंट को बहुत सारी चीजें सीखने को हमेशा मिलती रहे। ओके चल अब आपने क्या कहा कि सर और भी चीजें यस माय डियर अगर आप बात करते हैं सेंट्रल वाटर पावर रिसर्च स्टेशन इसमें अगर हम बात करें तो आपके लिए सिविल एस्पिरेंट एंड मैकेनिकल एस्पिरेंट्स के लिए अगर हम इसकी बात करते हैं नेवल इसकी बात करते हैं तो माय डियर इलेक्ट्रिकल एंड मैकेनिकल सो ये आपके लिए क्या है ये डिपार्टमेंट और आपकी पोस्ट के रिगार्डिंग हमने डिस्कशन किया। ओके चलिए सर ये बात तो आपने कह दी ये चीज तो हम बाद में देख लेंगे कि सर जी हमें जो है कौन से उसमें जाना ये सब चीजें आपने बता दी थैंक यू फॉर दिस। अब हमें ये बताइए कि सर हम जो एस्पिरेंट है हमारे लिए सबसे बड़ा टेंशन स्टार्टिंग से ही क्या रहता है कि सर जी स्टार्टिंग से क्योंकि हम एज एन इंजीनियर है तो सभी मेरे इंजीनियर हूँ तो मैंने टेक्निकल कहना नहीं पढ़ा हुआ है तो मुझे सबसे बड़ा टेंशन क्या लगता है मुझे लगता है जीएस का टेंशन। तो मैं चलता हूँ आलोक सर के पास सर आपका क्या कहना है कि स्टूडेंट के लिए कहीं ना कहीं ऐसा लगता है कि एक प्रकार से टेंशन रहता ही होगा कि उसे जीएस कहां से करें। आई थिंक अभी आलोक सर तक हमारा ऑडियो नहीं जा रहा है चलिए हम यहाँ डिस्कशन करते हैं इसमें कि जीएस आपको कहां से करना चाहिए जीएस कहां से करें। ओके चलिए तो मैं ये अगर मैं रीजनिंग सबसे पहले अगर उसमें जाए तो सबसे पहले हम चलते हैं रीजनिंग में आपको कैसे करना चाहिए पहले आप आपको दो चीजें यहाँ पर फॉलो करना चाहिए पहला
कि आप किसी टीचर से किसी सबसे पहले आप किसी टीचर से जो भी आपके कंसेप्ट है वो सब चीजें करें एंड उसके बाद ऐसे नहीं कि आपके टीचर का कंसेप्ट और सब चीजें कर लिए उसके बाद आपकी प्रिपरेशन खत्म कितना क्वेश्चन प्रैक्टिस एंड क्वेश्चन प्रैक्टिस प्लस रिवीजन इन सभी चीजों के लिए आप बुक्स को कर सकते हैं या फिर टीचर जो क्वेश्चन बैंक प्रोवाइड कर रहे हैं आप उसके थ्रू कर सकते हैं मीन्स रीजनिंग की प्रिपरेशन करनी है तो ऐसा नहीं है बुक्स की आप बुक्स लेकर हम प्रिपरेशन करने बैठ गए ना नहीं गया ना क्योंकि अभी जिस हिसाब से कंपटीशन है उस हिसाब से आपके लिए टाइम को मैनेज करना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आप बुक से प्रिपरेशन नहीं कर सकते आप डेफिनेटली कर सकते हैं माय बुक से प्रिपरेशन बट आप उसमें ये सोचिए कि अभी उसमें हमारा कितना टाइम जा रहा है ओके क्योंकि अगर आपका टाइम जो है बहुत ज्यादा क्रूशियल है और आपने लेट अस सपोज रीजनिंग के एक कोई सिंपल से भी टॉपिक में आपने क्या कहा कि सर ये मेरा टाइम जहां पर टीचर्स जो जिसे एक घंटे में समझा दे रहे हैं आपके एक दिन जा रहा है ये आप बहुत पीछे होते जा रहे हैं तो आप सभी स्टूडेंट पहले जो टीचर्स से आप ऐसा नहीं होगा मैं क्या टीचर से ना जिससे टीचर से आपकी फ्रीक्वेंसी मैच होती है जिस टीचर से आपको लगता है कि भाई मुझे ये जो कंटेंट है अच्छा लगा है जिस टीचर से मैं ये जो चीजें पढ़ रहा हूँ अकॉर्डिंग टू द जो मेरे फ्रीक्वेंसी से मैच करते हैं मुझे उनके समझाने का तरीका बहुत अच्छा लगता है उसके थ्रू मेरे जो मार्क्स अच्छे आए अब उन टीचर से सीखा आप उन टीचर से करें दैट्स द रीजन अनअकैडमी पर आपके लिए एक सब्जेक्ट के 3-4 टीचर्स अवेलेबल है क्योंकि अनअकैडमी चाहता है कि भाई वो सभी स्टूडेंट की ना सेम टीचर से फ्रीक्वेंसी मैच है वो पाना बहुत मुश्किल है क्योंकि अनअकैडमी ने अपने यहाँ पर बेस्ट टीचर्स को तो रखा है बट उसने ना ये भी एक वो जानता है कि भाई सभी कितना भी आप बेस्ट को रखो बट ऐसा नहीं ना कि सभी स्टूडेंट की उसमें फ्रीक्वेंसी मैच तो आप जिस भी टीचर से आपकी फ्रीक्वेंसी मैच होती है जिसमें आपको कंटेंट और सब चीजों से आपका रिजल्ट अच्छा आ रहा है आप उस टीचर से सबसे पहले वो टॉपिक्स को कर फिर आपकी बात आती है कि सर जी हमारे पास रिवीजन और किसकी तो रिवीजन के लिए आप क्या करते हैं माय डियर रिवीजन के लिए आपको अपना एक सेपरेट टाइम अलॉट करना पड़ेगा मींस आप रेगुलरली कर सकते हैं वीकेंड उसमें कर सकते हैं डेली बेसिस में आप कुछ आवर्स अलॉट कर लीजिए उस सब्जेक्ट के इसमें और जो टीचर्स ने पढ़ा है अदर देन दैट उसके बाद आपको भी क्या है ये जो टीचर ने आपको पढ़ा है वो सभी स्टूडेंट ने पढ़ा बट आपको एग्जाम में क्या कॉम्पिटिशन है ना वहाँ पर अगर वहां पर कॉम्पिटिशन है तो आप वहां पर बहुत अच्छे से चीजें जानते हैं कि सर जी क्या चीज है वहां पर अगर हम बात करें तो आपके लिए सर जी वहां पर जब कॉम्पिटिशन होता है तो कौन कौन सी चीजें इंपॉर्टेंट है स्पीड एक्यूरेसी एक्यूरेसी ये सब चीजें ना अभी आपने सिर्फ एक चीज पर वर्क करा एक्सपर्ट कंसेप्ट जो कि आपने टीचर से देख लिया बस स्पीड एक्यूरेसी टाइम मैनेजमेंट ये सब चीजें आपको कैसे होंगी जब आप प्रैक्टिस करेंगे जब आप रिविजन करेंगे तो उसके लिए आप कौन से These are the books, आप इन बुक्स के थ्रू जा सकते हैं कि आप दीज आर द बुक्स आप इन बुक्स के थ्रू यहाँ पर जा सकते हैं नाउ आइडिया आप जीएस के लिए सेम है अगर मैं आपसे जीएस के लिए बात करूँ तो देयर आर डिफरेंट डिफरेंट बुक्स के आप इन बुक्स से जा सकते हैं आप बच्चों को बहुत वरीड होता है जीएस के लिए डिफरेंट डिफरेंट बुक्स है आप इन बुक्स के थ्रू आप जा सकते हैं एंड सबसे पहले तो ये टीचर भी आपके लिए सबसे इम्पोर्टेंट पहले तो आप टीचर से ही पढ़े ओके नाउ आई थिंक आलोक सर मैं आपको ऑडिबल हूं यस सर सर बच्चों को बहुत वरीड होता है जीएस कैसे करें पॉइंट लगता है उसमें मैंने ये कहा कि सबसे पहले तो टीचर से ही सबसे पहले चीजें करें तो टीचर जो है सभी चीजों को उसने स्टूडेंट को कनेक्ट करता है सब चीजें उसे बताता है स्पीड एक्यूरेसी टाइम मैनेजमेंट स्टूडेंट को प्रिफर करना चाहिए तो आप इसमें क्या कहना चाहेंगे जी सर मैं ये कहना चाहूँगा पहली बात तो कि सर बच्चों को ना सबसे ज़्यादा टेंशन जीएस की होती है कि 50 मार्क्स में किस तरीके से मतलब यार ये 50 आउट ऑफ 50 कैसे आएगा इसमें बच्चों को ज़्यादा मतलब ये रहता है कि यार 50 आउट ऑफ 50 तो नहीं आ सकता लेकिन फिर भी वो ये रहते हैं कि सर ये 50 का करें क्या इसमें कुछ भी ऐसा टेक्निक बताइए जिसमें 30 क्वेश्चन तो सही हो जाएं तो मैं आपसे बस यही कहूँगा यार इसमें जनरल साइंस नाम का एक टॉपिक है ना जनरल साइंस जिसको पढ़ने में आपको ज्यादा मुश्किलें नहीं होंगी क्योंकि आप लोग इसी बैकग्राउंड से हो तो आपको फिजिक्स केमिस्ट्री तो आपको आता ही होगा बस एक बायोलॉजी को आपको थोड़ा ध्यान से देखना है ठीक है ना आप अगर इस पे भी फोकस कर लेते हो जनरल साइंस एंड इसके साथ साथ एक करेंट अफेयर तो करेंट अफेयर के लिए आप फॉलो कर सकते हो ये अरिहंत पब्लिकेशन का स्टार्टिंग का 32 पेज जो होता है ना इस बुक में तो आप इसमें करेंट अफेयर देख सकते हो
इन दोनों को अगर आप करोगे ना तो आप आराम से देख सकते हो, इसमें 15 नंबर आ जाता है, 15 से ज्यादा नंबर, इसमें 10+ क्वेश्चन आ जाते हैं, लिटरली आते हैं, आप आराम से गेन कर सकते हो। 30 क्वेश्चन आपको चाहिए ना, आप इन दोनों पे फोकस कर लो, बहुत आसानी से हो जाएगा। लेकिन इन दोनों को पढ़ने के लिए बहुत अच्छे से पढ़ना, फिर गलती मत करना इसमें, ठीक ना। तुम मैं तुम्हें बस ये बचा रहा हूँ कि यार पॉलिटी, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, इकोनॉमिक्स और जो भी हमारा है जो भी हमारा पार्ट इतना सारा है जो स्टैटिक जीके वाला, उसको यार बहुत डिटेल में पढ़ना पड़ेगा, बहुत लंबा टाइम तक पढ़ना पड़ेगा। उससे अच्छा है इन दोनों को पढ़ लो, तुम्हारे क्वेश्चन बन जाएंगे, खत्म, ठीक है ना। मैकेनिकल इंजीनियरिंग के लिए अगर मैं बात करना चाहूँ सिलेबस को लेकर, तो मैकेनिकल इंजीनियरिंग के लिए मैं बात करूँगा, जो भी हमारे बच्चे सिविल के, इलेक्ट्रिकल के सुन रहे हैं, मैं यही कहूँगा कि आप लोग बहुत बहुत धन्यवाद यहाँ तक। अब मैकेनिकल वालों के लिए ध्यान से, मैकेनिकल के लिए जैसे थ्योरी ऑफ मशीन के अंदर आप देख रहे हो, जो सिलेबस है ना वो कंप्लीट सिलेबस है, फर्स्ट ऑफ ऑल कंप्लीट सिलेबस पढ़ रहे हैं हम लोग, ठीक है ना। इसके अंदर जैसे आप लोगों को जो टॉपिक्स है ना, जैसे आप अगर आप उसमें देखोगे ना जाकर SSC के सिलेबस में, थोड़ा सा गायब है, तो ये कंप्लीट है टॉपिक, मतलब ये इस टॉपिक से क्वेश्चन आता है, ठीक है ना। मैंने तोड़ तोड़ के लिखा, देखो कैम विद यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन एंड रिटार्डेशन, साइक्लोइडल मोशन वाला, ऑसिलेटिंग वाला, इससे क्वेश्चन, गियर में ज्योमेट्रिक टूथ प्रोफाइल, लॉ ऑफ गियरिंग, इनवॉल्यूट, तो आप लोग इसका स्क्रीनशॉट ले लो। ये कंप्लीट सिलेबस है, मतलब आपको टॉपिक यही है, यही टॉपिक पढ़ना और कुछ नहीं। इसको एक बार स्क्रीनशॉट ले लो, थ्योरी ऑफ मशीन का। ओके, नाउ इंजीनियरिंग मैकेनिक्स एंड स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल, मैंने कंप्लीट टॉपिक लिखा, आप लोग इसी टॉपिक को पढ़ना, ठीक है ना। ये कंप्लीट है, मतलब आपको ये SSC की साइट पे जाओगे ना तो आपको सिलेबस जो है, सिलेबस आपको शॉर्टकट फॉर्म में दिया हुआ है, ये कंप्लीट है, आप इसको स्क्रीनशॉट ले लो। देन मशीन डिजाइन, इसका भी स्क्रीनशॉट ले लो, जो लिखा है आपको वो पूरा पूरा पढ़ना है। फिर इसके बाद फ्लूइड मैकेनिक्स, ये सबसे बड़ा पार्ट है 25 नंबर तक का, आपको इसका भी स्क्रीनशॉट ले लेना है। ओके, देन थर्मल का, थर्मल में आप लोग देख सकते हो, ठीक ना, आई थिंक या एक सेकेंड, छोटा ये दिख नहीं रहा होगा, मैं थोड़ा सा ऊपर कर देता हूं, अब देखेगा, अब स्क्रीनशॉट ले लो, थर्मल का स्क्रीनशॉट ले लो। फर्स्ट ऑफ ऑल आपके पास एक कंप्लीट सिलेबस होना चाहिए, कंप्लीट सिलेबस होना चाहिए, ठीक है ना। देखो ये सब कुछ तोड़ तोड़ के लिखा है कि सेकंड लॉ के अंदर आपको क्या पढ़ना है, वो नहीं दिया है कहीं, इतना डिटेल में नहीं दिया है कहीं, ठीक है ना। एयर स्टैंडर्ड IC इंजन में क्या पढ़ना है, पावर प्लांट के अंदर क्या पढ़ना है, एक सेकंड, ये ओवरलैप हो गया है, मैं इसको ठीक कर देता हूं, ले लो स्क्रीनशॉट ले लो। देखो RAC, पावर प्लांट, IC इंजन, बकायदा मैंने तोड़ तोड़ के लिखा है, स्क्रीनशॉट ले लो, देख लो, फिटिंग एक्सेसरीज, फायर ट्यूब, वाटर ट्यूब, बस बकायदे क्लासिफिकेशन है, स्पेसिफिकेशन, यही पढ़ना है और कुछ नहीं। तो टॉपिक को पहले पता होना चाहिए आता क्या है, फिर प्रोडक्शन के अंदर, जब आप SSC के सिलेबस में जाओगे ना तो प्रोडक्शन में बस लिखा है क्लासिफिकेशन ऑफ स्टील, ये इतना डिटेल में कहीं नहीं लिखा है, देखो एक बार, ठीक ना। तो दैट्स इट फॉर, आप इसका स्क्रीनशॉट आप लोग ले लो, ठीक ना। अच्छा, इसी में मटेरियल साइंस भी है, ठीक ना, मटेरियल साइंस इसके साथ साथ है माय डियर, तो ध्यान रखेंगे, क्योंकि आप देख रहे हो ऊपर में लिखा हो माइल्ड स्टील, एलॉय स्टील, हीट ट्रीटमेंट ऑफ स्टील, ये मटेरियल साइंस, तो मटेरियल साइंस से ये सब आता है, और हीट ट्रीटमेंट के अंदर ही आप ऐसे समझ लो आयरन कार्बन डायग्राम इंक्लूडेड है, ठीक है ना। तो आपके लिए ये कंप्लीट सिलेबस है, पहली बात आपको कंप्लीट सिलेबस पता होना चाहिए, ठीक है। अब चलता हूं मैं पल्लव सर के पास, ठीक है ना, आगे किस तरीके से आपको प्रिपरेशन करना है सर अभी आपको बताएंगे। थैंक यू सो मच सर, क्योंकि किसी भी चीज की प्रिपरेशन करने के लिए सिलेबस बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। नाउ अब दो टाइप के स्टूडेंट रहते हैं कि सर जी, दो टाइप के हमारे पास स्टूडेंट रहते हैं कि पहला स्टूडेंट है ऐसा कि सर जी मुझे ऑनलाइन वे में प्रिपरेशन करना है, दूसरा स्टूडेंट रहता है कि सर जी मुझे ऑफलाइन उसमें प्रिपरेशन करना है। ओके, ना माय डियर, अगर मैं आपसे ऑनलाइन इसमें बात करता हूँ, माय डियर आप सभी स्टूडेंट दो प्रकार से स्टूडेंट हो सकते हैं। पहला स्टूडेंट जो चाहता है कि सर जी मैं यूट्यूब के थ्रू ही प्रिपरेशन कर सकता हूँ,
दूसरा स्टूडेंट की सर जी मैं अनअकैडमी के थ्रू विदाउट एनी डिस्ट्रक्शन सर जी अनअकैडमी के थ्रू प्रिपरेशन करना चाहता हूँ ताकि किसी भी प्रकार से भी यूट्यूब पर डिस्ट्रक्शन आते हैं पर्सनल गाइडेंस मुझे मिल सके यूट्यूब पर जो चीजें हैं कि सर उसमें कहीं एड्स आना या फिर दूसरी चीजें जो डिस्ट्रक्शन है उन सभी से मैं बच सकूं। तो माय डियर अगर जो स्टूडेंट चाहते हैं यूट्यूब के थ्रू प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो माय डियर आप सभी स्टूडेंट हमारे अनअकैडमी एसएससी यही चैनल से कर सकते हैं जिसमें आप देख सकते हैं आपको सभी उसकी प्लेलिस्ट मिलेगी। जैसे आपने कहा क्या था टेक्निकल की बात करें तो आप सभी स्टूडेंट को इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग की आपकी चीजें मिलेगी। यहाँ पर अगर मैं आपसे बात करता हूँ जीके करंट अफेयर की बात करें तो आपके वहां पर भी आपको प्लेलिस्ट मिलेगी। आप सभी सिविल इंजीनियरिंग की बात करें तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस की भी आपको प्लेलिस्ट मिलेगी। मीन्स आप हमारे अनअकैडमी एसएससी यही चैनल पर ना सभी टाइप की चीजें मिल जाएगी जिससे आप वहां पर जाते हैं। क्वालिटी की बात करें आप जसपाल सर जो आपको जानते हैं कि भाई टेक्निक है सिविल इंजीनियरिंग के और आपने जो सिविल इंजीनियरिंग टेक्निक है उनकी भी आपके लिए प्लेलिस्ट अवेलेबल है। आप सभी स्टूडेंट के लिए सौरभ पांडे सर के द्वारा प्लेलिस्ट अवेलेबल है। मीन्स हमारी जो टीम है उन्होंने बहुत वर्क किया है आपके यूट्यूब पर आपको जितना मैक्सिमम कंटेंट हो सकता है आपको मैक्सिमम कंटेंट प्रोवाइड करने की आपके लिए अच्छी कोशिश की गई। तो आप उसमें आप सभी स्टूडेंट हमारे यूट्यूब के थ्रू इसमें प्रिपरेशन कर सकते हैं जिसमें आप देखिए सारी चीज आप कहें सर मैकेनिकल इंजीनियरिंग के लिए ये देखिए आपके लिए यहाँ पर 500 एमसीक्यू बेसिक इलेक्ट्रॉनिक और एसएससी यही आपके लिए यहाँ पर भी है। अगर मैं आपसे बात करता हूँ सिविल इंजीनियरिंग के लिए ये भी आपके यहाँ पर चीजें हैं। अगर आपसे मैं बात करता हूँ दिस इज नॉट फॉर मैकेनिकल दिस इज फॉर बेसिक इलेक्ट्रॉनिक्स देन अगर बात करें तो यस 500 सीरीज आपकी ये इसमें आप देखें प्रोडक्शन के लिए आपके लिए इसमें अवेलेबल है। इनसे एक टू गेट आप यहाँ पर देखें 100 के आपके लिए प्रिपरेशन स्ट्रेटेजी भी अवेलेबल है। आपके कैसे जो सब्जेक्ट्स हैं आपके उसके लिए भी आ रही थी उन्हें सभी के उसमें आपके लिए अवेलेबल है। आप जैसे आलोक सर की बात करें तो आपके लिए स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल आपके लिए काइनेमेटिक्स आपको एक टू गेट यहाँ पर प्लेलिस्ट में सारी की सारी अवेलेबल है। तो आप सभी स्टूडेंट हमारे इन प्लेलिस्ट के थ्रू आप प्रिपरेशन कर सकते ना। अब जो स्टूडेंट चाहते हैं कि सभी मैं अनअकैडमी से प्रिपरेशन करना चाहता हूँ क्योंकि अनअकैडमी में मुझे बहुत सारी फैसिलिटीज एक्स्ट्रा मिलती है जैसे एक अच्छे उसमें मुझे टेस्ट सीरीज में दे पाता हूँ फिर सभी मुझे किसी भी प्रकार का कोई डिस्ट्रक्शन नहीं लेता है एक प्रॉपर शेड्यूल रहता है तो सभी को शेड्यूल के साथ अपने आप को भी फॉलो करके उस शेड्यूल को फॉलो करके एक अच्छे वे में प्रिपरेशन कर सकता हूँ। यह समय आपको बता दें कि आप सभी स्टूडेंट जो है अनअकैडमी के थ्रू आप सब्सक्रिप्शंस में आप कनेक्ट हो सकते हैं जिसमें अगर आप टेस्ट सीरीज की बात करें तो आपको ग्रैंड मॉक टेस्ट फॉर एसएससी जेईई मैकेनिकल इलेक्ट्रिकल आपके लिए सेपरेट आपके लिए एसएससी जेईई जीएस आपके लिए ये अवेलेबल है फर्स्ट थिंग। सेकंड थिंग माय डियर आपके लिए अगर आप शेड्यूल की बात करते हैं तो आपको यहाँ पर प्रॉपर जो कि आप बैच ज्वाइन करते हैं जैसे अगर मैं आपसे ये बात करता हूँ तो ये हमारा पुराना शेड्यूल है अगर आप देखें तो आप जिस भी शेड्यूल की बात करते हैं उससे शेड्यूल आपको पहले ही मिलेगा आपकी किस टॉपिक की क्लास होगी कब आपकी क्लासेस रहने वाली है कैसे आपकी चीजें होंगी सब चीजें अवेलेबल रहेगी। तो सर जी अभी आप हमें बैचेस के रिगार्डिंग बता दीजिए कि सर अभी कौन से बैचेस हैं जिसमें हमें कनेक्ट हो सकते हैं सर मुझे कौन सा बैच ज्वाइन करना चाहिए। तो आइए आपके लिए बता दें कि आपके लिए 31st of March से आपके लिए एसएससी यही आपके लिए एक्सक्लूसिव बैच फॉर October 2023 एग्जाम के लिए आपके लिए न्यू बैच स्टार्ट हो रहा है। ओके बैच एफ आपके लिए कौन सा बैच एफ फॉर द मैकेनिकल इंजीनियरिंग एज सेम वे आपके लिए जो डिफरेंट ब्रांच के स्टूडेंट हैं उन सभी स्टूडेंट्स के लिए भी आपके लिए बैच स्टार्ट हो रहा है। एंड माय डियर इसमें अगर आप बात करें तो इसमें आपके सेशन हिंदी लैंग्वेज एंड इंग्लिश लैंग्वेज इसमें आपके दोनों लैंग्वेज में आपको अवेलेबल है। एंड अभी आपके लिए बहुत अच्छा ऑफर भी है माय डियर कि अगर आप अनअकैडमी से कनेक्ट होते हैं कब 31st of March से पहले तो आप सभी स्टूडेंट जो है सेव कर सकते हैं फ्लैट। माय डियर देखिए आप सेव कितना कर सकते हैं फ्लैट 25% ऑफ एसएससी जेईई एंड स्टेट एई एग्जाम के लिए। आप उसके लिए क्या कोड यूज कर सकते हैं आप उसमें कोड यूज कर सकते हैं आइदर आलोक लाइव या तो आप आलोक लाइव यूज करिए या फिर आप पल्लव लाइव कोड यूज करिए और आप सभी लोग इसमें कनेक्ट हो रहे इससे आप सभी स्टूडेंट को पर्सनल गाइडेंस मिलता है आलोक सर का एंड मेरा। आप जिस भी कोड के थ्रू कनेक्ट होते हैं ये एक टीम आप चाहे आलोक सर के थ्रू कनेक्ट होइए या फिर आप पल्लव लाइव के थ्रू कनेक्ट होइए आप सभी स्टूडेंट को जो है फ्लैट 25% ऑफ तो मिलेगा एसएससी जेईई एंड स्टेट एई की प्रिपरेशन में और आप सभी स्टूडेंट्स जो है एक अच्छे वे में प्रिपरेशन कर पाएंगे।
एंड सर जी अभी अगर मैं आपसे प्राइस की बात करूं तो सर कितना होगा क्लियर? अगर मैं 6 मंथ के सब्सक्रिप्शन की बात करूं तो आपको 6792 पे करना है, एंड अगर आप टारगेट कर रहे हैं 2024 तो आप 12 मंथ का सब्सक्रिप्शन लीजिए जिसके लिए आपको पे करना है 9970 रुपीज, जिसमें आप से 31st ऑफ मार्च से पहले कनेक्ट हो जाइए आइदर जस्ट बाय यूजिंग कोड एज अ लोक लाइव और यू कैन यूज कोड पल्लव लाइव। ओके सो आई होप आप सभी स्टूडेंट इस सेशन के रिगार्डिंग सभी चीजें क्लियर हो चुकी होंगी। चलिए गाइस तो सेशन को एंड करते हैं, और अगर किसी को कोई डाउट रह जाता है तो आपको कमेंट सेक्शन में जरूर कमेंट करें कि सर मेरा ये डाउट है, तो आएंगे डेफिनेटली ऐसा कि आलोक सरोवराम उसमें आप ये सेक्शन जरूर लेंगे। आपके जो भी प्रॉब्लम्स है आप कमेंट सेक्शन में हमें कमेंट करके जरूर बताइए, सभी ये प्रॉब्लम आ रही है आप इसे रिजॉल्व कीजिए। एज लाइक योर एल्डर ब्रदर, जैसे आप अपने एल्डर ब्रदर से बात करने में बिल्कुल भी नहीं रुकते ना, क्या कोई भी प्रॉब्लम है तो अपने ब्रदर से डिस्कशन करते ना, सेम वे एज लाइक योर एल्डर ब्रदर आप आलोक सर और हमें कमेंट करके जरूर बताएं कि सर हमें ये प्रॉब्लम है, सर जी इस पर हमें सोल्यूशन बताइए, तो आपका डेफिनेटली उस पर हम सोल्यूशन लेंगे। ओके चलिए गाइस तो सेशन को हम यहीं पर एंड करते हैं। थैंक यू गाइस, थैंक यू ऑल, थैंक यू सो मच। थैंक यू सो मच गाइज फॉर बींग ए पार्ट ऑफ दिस सेशन। सेशन अच्छा लगा हो सेशन को लाइक करें, शेयर करें एंड चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। मिलते हैं आपसे अपने अगले सेशन में, सो टिल देन एंजॉय, बाय बाय। तब तक ले सभी को जय हिंद जय भारत। इट्स टाइम टू एक्सपीरियंस समथिंग ग्लोरियस, अन एकेडमी कॉम्बैट, कंपीट, क्रैक, कॉन्कर, अ चैलेंजिंग गेट कॉन्टेस्ट engineered to give you an experience like none other, where you put your knowledge to test and battle it out with the best to bring out the best in you. Unacademy Combat is the most competitive gamified contest for GATE till date, with the best of the questions by best educators, with detailed video solutions from top educators right after each contest. Combat live with peers to get real-time rankings and win big. Participate in every contest to improve your ratings. Challenging contests every fortnight or alternate Sunday. Live ranking after every question. Big rewards for top rankers. Your passion to crack GATE deserves this. Your hard work towards your dream deserves this. Fuel your inner fire for the ultimate GATE challenge. Unacademy Combat. Register now. It's time to experience something glorious. Unacademy Combat. Compete, crack, conquer. A challenging GATE contest engineered to give you an experience like none other. Where you put your knowledge to test and battle it out with the best to bring out the best in you. Unacademy Combat is the most competitive, gamified contest for GATE till date, with the best of the questions by best educators. With detailed video solutions from top educators right after each contest. Combat live with peers to get real-time rankings and win big. Participate in every contest to improve your ratings. Challenging contests every fortnight or alternate Sunday. Live ranking after every question. Big rewards for top rankers. Your passion to crack GATE deserves this. Your hard work towards your dream deserves this. Fuel your inner fire for the ultimate GATE challenge. Unacademy Combat. Register now. It's time to experience something glorious. Unacademy Combat. Compete, crack, conquer. A challenging GATE contest engineered to give you an experience like none other. Where you put your knowledge to test and battle it out with the best to bring out the best in you. Unacademy Combat is the most competitive, gamified contest for GATE till date, with the best of the questions by best educators. With detailed video solutions from top educators right after each contest. Combat live with peers to get real-time rankings and win big. Participate in every contest to improve your ratings.
challenging contests every fortnight or alternate Sunday. Live ranking after every question. Big rewards for top rankers. Your passion to crack gate deserves this. Your hard work towards your dream deserves this. Fuel your inner fire for the ultimate gate challenge. Unacademy Combat. Register now. It's time to experience something glorious. Unacademy Combat. Compete, crack, conquer. A challenging gate contest engineered to give you an experience like none other. Where you put your knowledge to test. And battle it out with the best. To bring out the best in you, Unacademy Combat is the most competitive, gamified contest for gate till date. With the best of the questions by best educators. With detailed video solutions from top educators right after each contest. Combat live with peers to get real-time rankings and win big. Participate in every contest to improve your ratings. Challenging contests every fortnight or alternate Sunday. Live ranking after every question. Big rewards for top rankers. Your passion to crack gate deserves this. Your hard work towards your dream deserves this. Fuel your inner fire for the ultimate gate challenge. Unacademy Combat. Register now. It's time to experience something glorious. Unacademy Combat. Compete, crack, conquer. A challenging gate contest engineered to give you an experience like none other. Where you put your knowledge to test. And battle it out with the best. To bring out the best in you, Unacademy Combat is the most competitive, gamified contest for gate till date. With the best of the questions by best educators. With detailed video solutions from top educators right after each contest. Combat live with peers to get real-time rankings and win big. Participate in every contest to improve your ratings. Challenging contests every fortnight or alternate Sunday. Live ranking after every question. Big rewards for top rankers. Your passion to crack gate deserves this. Your hard work towards your dream deserves this. Fuel your inner fire for the ultimate gate challenge. Unacademy Combat. Register now. It's time to experience something glorious. Unacademy Combat. Compete, crack, conquer. A challenging gate contest engineered to give you an experience like none other. Where you put your knowledge to test. And battle it out with the best. To bring out the best in you, Unacademy Combat is the most competitive, gamified contest for gate till date. With the best of the questions by best educators. With detailed video solutions from top educators right after each contest. Combat live with peers to get real-time rankings and win big. Participate in every contest to improve your ratings. Challenging contests every fortnight or alternate Sunday. Live ranking after every question. Big rewards for top rankers. Your passion to crack gate deserves this. Your hard work towards your dream deserves this. Fuel your inner fire for the ultimate gate challenge. Unacademy Combat. Register now. It's time to experience something glorious. Unacademy Combat. Compete, crack, conquer. A challenging gate contest engineered to give you an experience like none other. Where you put your knowledge to test. And battle it out with the best. To bring out the best in you, Unacademy Combat is the most competitive, gamified contest for gate till date. With the best of the questions by best educators. With detailed video solutions from top educators right after each contest. Combat live with peers to get real-time rankings and win big. Participate in every contest to improve your ratings. Challenging contests every fortnight or alternate Sunday. Live ranking after every question. Big rewards for top rankers. Your passion to crack gate deserves this. Your hard work towards your dream deserves this. Fuel your inner fire for the ultimate gate challenge. Unacademy Combat. Register now.
It's time to experience something glorious. Unacademy Combat. Compete, crack, conquer. A challenging GATE contest engineered to give you an experience like none other. Where you put your knowledge to test. And battle it out with the best. To bring out the best in you, Unacademy Combat is the most competitive gamified contest for GATE till date. With the best of the questions by best educators. With detailed video solutions from top educators right after each contest. Combat live with peers to get real-time rankings and win big. Participate in every contest to improve your ratings. Challenging contests every fortnight or alternate Sunday. Live ranking after every question. Big rewards for top rankers. Your passion to crack GATE deserves this. Your hard work towards your dream deserves this. Fuel your inner fire for the ultimate GATE challenge. Unacademy Combat. Register now. It's time to experience something glorious. Unacademy Combat. Compete, crack, conquer. A challenging GATE contest engineered to give you an experience like none other. Where you put your knowledge to test. And battle it out with the best. To bring out the best in you, Unacademy Combat is the most competitive gamified contest for GATE till date. With the best of the questions by best educators. With detailed video solutions from top educators right after each contest. Combat live with peers to get real-time rankings and win big. Participate in every contest to improve your ratings. Challenging contests every fortnight or alternate Sunday. Live ranking after every question. Big rewards for top rankers. Your passion to crack GATE deserves this. Your hard work towards your dream deserves this. Fuel your inner fire for the ultimate GATE challenge. Unacademy Combat. Register now. It's time to experience something glorious. Unacademy Combat. Compete, crack, conquer. A challenging GATE contest engineered to give you an experience like none other. Where you put your knowledge to test. And battle it out with the best. To bring out the best in you, Unacademy Combat is the most competitive gamified contest for GATE till date. With the best of the questions by best educators. With detailed video solutions from top educators right after each contest. Combat live with peers to get real-time rankings and win big. Participate in every contest to improve your ratings. Challenging contests every fortnight or alternate Sunday. Live ranking after every question. Big rewards for top rankers. Your passion to crack GATE deserves this. Your hard work towards your dream deserves this. Fuel your inner fire for the ultimate GATE challenge. Unacademy Combat. Register now. It's time to experience something glorious. Unacademy Combat. Compete, crack, conquer. A challenging GATE contest engineered to give you an experience like none other. Where you put your knowledge to test. And battle it out with the best. To bring out the best in you, Unacademy Combat is the most competitive gamified contest for GATE till date. With the best of the questions by best educators. With detailed video solutions from top educators right after each contest. Combat live with peers to get real-time rankings and win big. Participate in every contest to improve your ratings. Challenging contests every fortnight or alternate Sunday. Live ranking after every question. Big rewards for top rankers. Your passion to crack GATE deserves this. Your hard work towards your dream deserves this. Fuel your inner fire for the ultimate GATE challenge. Unacademy Combat. Register now. It's time to experience something glorious. Unacademy Combat. Compete, crack, conquer. A challenging GATE contest engineered to give you an experience like none other. Where you put your knowledge to test. And battle it out with the best. To bring out the best in you, Unacademy Combat is the most competitive gamified contest for GATE till date.
with the best of the questions by best educators. With detailed video solutions from top educators right after each contest. Combat live with peers to get real-time rankings and win big. Participate in every contest to improve your ratings. Challenging contests every fortnight or alternate Sunday. Live ranking after every question. Big rewards for top rankers. Your passion to crack gate deserves this. Your hard work towards your dream deserves this. Fuel your inner fire for the ultimate gate challenge. Unacademy Combat. Register now. It's time to experience something glorious. Unacademy Combat. Compete, crack, conquer. A challenging gate contest engineered to give you an experience like none other. Where you put your knowledge to test. And battle it out with the best. To bring out the best in you, Unacademy Combat is the most competitive gamified contest for gate till date. With the best of the questions by best educators. With detailed video solutions from top educators right after each contest. Combat live with peers to get real-time rankings and win big. Participate in every contest to improve your ratings. Challenging contests every fortnight or alternate Sunday. Live ranking after every question. Big rewards for top rankers. Your passion to crack gate deserves this. Your hard work towards your dream deserves this. Fuel your inner fire for the ultimate gate challenge. Unacademy Combat. Register now. It's time to experience something glorious. Unacademy Combat. Compete, crack, conquer. A challenging gate contest engineered to give you an experience like none other. Where you put your knowledge to test. And battle it out with the best. To bring out the best in you, Unacademy Combat is the most competitive gamified contest for gate till date. With the best of the questions by best educators. With detailed video solutions from top educators right after each contest. Combat live with peers to get real-time rankings and win big. Participate in every contest to improve your ratings. Challenging contests every fortnight or alternate Sunday. Live ranking after every question. Big rewards for top rankers. Your passion to crack gate deserves this. Your hard work towards your dream deserves this. Fuel your inner fire for the ultimate gate challenge. Unacademy Combat. Register now. It's time to experience something glorious. Unacademy Combat. Compete, crack, conquer. A challenging gate contest engineered to give you an experience like none other. Where you put your knowledge to test. And battle it out with the best. To bring out the best in you, Unacademy Combat is the most competitive gamified contest for gate till date. With the best of the questions by best educators. With detailed video solutions from top educators right after each contest. Combat live with peers to get real-time rankings and win big. Participate in every contest to improve your ratings. Challenging contests every fortnight or alternate Sunday. Live ranking after every question. Big rewards for top rankers. Your passion to crack gate deserves this. Your hard work towards your dream deserves this. Fuel your inner fire for the ultimate gate challenge. Unacademy Combat. Register now. It's time to experience something glorious. Unacademy Combat. Compete, crack, conquer. A challenging gate contest engineered to give you an experience like none other. Where you put your knowledge to test. And battle it out with the best. To bring out the best in you, Unacademy Combat is the most competitive gamified contest for gate till date. With the best of the questions by best educators. With detailed video solutions from top educators right after each contest. Combat live